Surely. Very, very good morning to all of you. Yes, very, very good morning to all of you. Let's start. Aaj ka pehla topic rehne wala hai dividend. Pehle aap log mujhe batayenge dividend hota kya hai. What do you mean by dividend? Dividend matlab kya? Are dividend? Ek aur mujhe problem hai, dhyan rakhna. Dividend. D-I-V-I-D-E-N-D. I don't know why. Students tend to write D-I-V-I-D-N-T. Logic nahi samjha kyun. But hamesha a lot of students write it. A lot of students. And especially pata nahi ye kehne ke liye. A lot of CS students write it. Pata nahi kyun. Uska reason nahi samjha. Dividend. Pata nahi kyun. Chali, lene dijiye. Dividend. What do you mean by dividend? Kya hota hai yaar dividend? Part of profit. Chaliye, theek hai, bilkul sahi baat boli aapne. Dividend is a part of profit. Are dekhiye, dividend. Company mein humne dekha ki ownership bahut logo mein divided rehti hai. To kahin na kahin ownership hai, manko matlab unhe profit mein share bhi milega. To same way, jaise ownership divided rehti hai, jab year end pe profit hoga, wo profit bhi sab shareholders mein divide kar diya jayega. Isliye is profit ko aap dividend kehte hain, because it is divided among all the shareholders. Ek baar bataiye mera question, dhyan se pehle question suniyega. Kya preference shareholders ko dividend milta hai? Yes, of course. Yes, preference shareholders ko of course dividend milta hai, unko fixed dividend milta hai. Sabse pehle hum wo basic ke concepts clear karenge, uske baad hum chapter ko start karenge. Dekhiye yaar wo kaisa hota hai. Preference shareholders means shareholders who gets preference in two cases. First one in payment of, and in case of winding up. Winding up or dividend ke case mein unko preference di jati hai. Sir, preference di jati hai matlab kya? Yaro, aap logon ne kabhi bhi agar koi balance sheet dekhi hogi na, rukiye. Aap logon ne kabhi bhi koi balance sheet dekhi hogi na, to balance sheet aapne is prakar ki balance sheet dekhi hogi. Mere lal, chill. आपने बैलेंस शीट देखी होगी, वो हमेशा आपने इस तरह की देखी होगी. बैलेंस शीट है, यहां पे आपने देखा होगा इक्विटी शेयर कैपिटल, ठीक है. उसके बाद में आपने जब भी प्रेफरेंस शेयर कैपिटल देखा होगा ना, आपने एक चीज नोट की होगी, आपने एक चीज नोट की होगी कि सर प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स के आगे हमेशा एक रेट लिखी होती है. लेकिन सर ऐसी कोई रेट इक्विटी शेयरहोल्डर के आगे नहीं. किसी ने कभी इक्विटी शेयरहोल्डर के आगे कोई रेट देखी है? किसी ने कभी प्रेफरेंस शेयरहोल्डर देखे जिसके आगे रेट ना हो? प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स के आगे हमेशा एक रेट दी होती है. सर ये रेट क्या डिनोट करती है? ये रेट डिनोट करती है इनका डिविडेंड. व्हाट इज दिस? दिस इज द rate of dividend which has to be paid. ध्यान से सुनिएगा मैं जो लिख रहा हूं. Rate of dividend which has to be paid, उसके बाद लिख रहा हूं, ध्यान से देखिए. ध्यान से देखिए क्या लिखा है. प्रेफरेंस शेयरहोल्डर के आगे जो रेट लिखी होती है, दैट इज द रेट ऑफ डिविडेंड व्हिच हैज टू बी पेड, मतलब कंपलसरी है. हाँ, इन केस ऑफ एडिक्वेट प्रॉफिट, मतलब कंपलसरी है पे करना, बट ओनली इन केस ऑफ प्रॉफिट. अगर आपकी कंपनी को लॉस हो रहा है या फिर अपनी आपकी कंपनी के पास इतना प्रॉफिट ही नहीं है कि उनको 10% पे कर पाए, तो पे नहीं करेगी. लेकिन अगर आपकी कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, देन इस रेट पे आपको डिविडेंड पे करना कंपलसरी है. मतलब मान लीजिए कंपनी को प्रॉफिट हुआ सिर्फ 1 लाख रुपीस. चलिए यहां पे पहले एग्जांपल के साथ देखते हैं. यहां पर लिखा है फिगर, मान लीजिए प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, फोर लाख रुपीस के प्रेफरेंस शेयर होल्डर है वैल्यू, ठीक है. इस पर डिविडेंड कितना पे करना होगा? 10%, मतलब 40,000. कंपनी को मान लीजिए इस साल प्रॉफिट हुआ है सिर्फ 50,000 रुपीस को. कंपनी को प्रॉफिट कितना हुआ?
50,000 का, मतलब डिबेंचर का इंटरेस्ट वगैरह सब पे कर दिया है हमने, टैक्स भी पे कर दिया, सब पे कर दिया है, फिर हमारे पास प्रॉफिट बचता है 50,000 रुपीज का। इस प्रॉफिट को मांगने के लिए कौन कौन आएंगे? अभी तक आपने देखिए डिबेंचर्स को पे कर दिया है क्या? हाँ, और बाकी सब लोगों को पे कर दिया है, मतलब ये प्रॉफिट को मांगने के लिए कौन लोग आएंगे? प्रेफरेंस शेयर होल्डर और सिर्फ ये दो लोग, बाकी जिनको पेमेंट नहीं हुआ है, मतलब आपके पास बचे हैं 50,000 और उसको मांगने के लिए आ रहे हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर एज वेल एज इक्विटी शेयर होल्डर। इक्विटी शेयर होल्डर्स तो हम कहते हैं ना लाइक ओनर्स, खास ओनर तो इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं, वोटिंग पावर तो इक्विटी शेयर होल्डर के पास होती है, मगर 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 यहां पे मान लीजिए इक्विटी शेयर होल्डर की वैल्यू है यहां पे 10 लाख, 10 लाख की इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं, सिर्फ 4 लाख के प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं, पर वो जो 50,000 है ना उनमें से पहले क्या पे किया जाएगा? प्रेफरेंस डिविडेंड। मतलब 50,000 में से 40,000 दे दिए जाएंगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, और वो जो 10,000 बचा ना, सिर्फ वो 10,000 डिवाइड होगा उन पूरे 10 लाख शेयर्स की वैल्यू है उसमें, उस मतलब मान लीजिए ये है 1 लाख शेयर्स ऑफ 10 रुपीज ईच, ऐसा है, तो वो जो 40,000 बचा ना, वो 10,000 बचा, वो सिर्फ 10,000 रुपीज उन पूरे 1 लाख लोगों में बटेगा, और ये 40,000 रुपीज यहाँ पे 40,000 लोगों में बटेगा। मतलब कितना? अरे सर ये तो गलत है, ये तो गलत है कि हमारे इक्विटी शेयर होल्डर तो ओनर्स जैसे होते हैं और उनको आप फिर प्रॉफिट इतना कम दे रहे हैं। अनदर सिचुएशन, इस केस में जो हमने डिस्कस किया प्रॉफिट कितना हुआ था टोटल 50,000, एक और केस मान लीजिए अब आपका प्रॉफिट हुआ है 1 लाख रुपीस, प्रेफरेंस डिविडेंड कितना पे करना है? मतलब वो तो सेम ही रहेगा, प्रेफरेंस डिविडेंड पे कर दिया हमने 40,000, अब इक्विटी शेयरहोल्डर्स के लिए कितना बच गया? 60,000। आप सोचिए ये 1 लाख भी हो सकता है, ये 10 लाख भी हो सकता है, ये 1 करोड़ भी हो सकता है, ये 10 करोड़ भी हो सकता है, मतलब आपकी कंपनी जितना प्रॉफिट कमाती रहेगी किसका शेयर बढ़ता रहेगा, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड तो फिक्स होता है। ये मेजर डिफरेंस रहता है डिविडेंड के केस में, कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बस इतना चाहते हैं कि कंपनी का प्रॉफिट, मान लीजिए सुनिए कंपनी का इस बार प्रॉफिट नहीं हुआ तो भी क्या प्रेफरेंस शेयर होल्डर जाएंगे पैसे लेने के लिए? प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स आर पेड ओनली इन केस ऑफ प्रॉफिट, उनके पास प्रॉफिट होना चाहिए तभी पेमेंट करेंगे, प्रॉफिट हुआ है तो पहले पेमेंट होगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। अरे यही तो पढ़ा था, दे आर गिवन प्रेफरेंस इन केस ऑफ पेमेंट, पहले पेमेंट होगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, फिर अगर कुछ बचता है तो वो जाएगा इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास। एकदम बेसिक चीज है, डिस्कस कर लिया, आई जस्ट वॉन्टेड टू मेक श्योर दैट यू पीपल आर वेरी मच क्लियर अबाउट इक्विटी प्रेफरेंस एंड डेट। कोई भी डाउट है इन तीनों को लेकर तो मुझसे पूछिए, दिस इज समथिंग बेसिक पता होना चाहिए, इक्विटी प्रेफरेंस डेट। चलिए मैं आपसे पूछता हूं, अगर कंपनी को लॉस हो रहा है तो क्या डेट को रीपेमेंट करना होगा? डेट पे इंटरेस्ट, एवरीवन इज क्लियर अबाउट इट, डेट पे जो इंटरेस्ट पे करना है वो तो आपको करना ही है, इवन इफ यू आर इनकरिंग लॉसेस। अगर कंपनी को मान लीजिए प्रॉफिट हुआ है तो क्या डेट को पे करना है? डेट को तो करना ही ना सर, कैसी बातें कर रहे हैं। ठीक है, अगर कंपनी को लॉस हुआ है क्या प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स को पे करना है इक्विटी शेयरहोल्डर्स को? सर वो तो सवाल ही नहीं उठता, वो तो सवाल ही नहीं उठता। अरे आपका बिजनेस है, क्या लॉस में आप उससे पैसे मांगने जाएंगे? ऑफ कोर्स नहीं। बिल्कुल क्लियर है, ये तीनों चीजों का कांसेप्ट हमारा क्लियर है। अब हम जा रहे हैं चैप्टर की तरफ। चलिए डिविडेंड क्या होता है, सबसे पहले उन्होंने एक्सप्लेन किया है, डिविडेंड इज नथिंग बट डिविडेंड इज जस्ट डिवाइडिंग द एंटायर प्रॉफिट टू ईच शेयर होल्डर, डिविडेंड कुछ भी नहीं। इसके बाद में आता है सबसे पहले कि डिविडेंड दो प्रकार के होते हैं, डिविडेंड दो प्रकार के होते हैं, वन इज फाइनल डिविडेंड एंड वन इज इंटरिम डिविडेंड। हो सकता है आपने पहले भी कभी ये सुना हो, आप लोग बहुत अलग अलग तरीके से सुनते थे, आप लोग सुनते हैं कि कंपनी अगर मान लीजिए बहुत खुश है तो वो इंटरिम डिविडेंड पे करेगी, कंपनी को बहुत प्रॉफिट हुआ है तो वो इंटरिम डिविडेंड। अरे यार सुनिए, ये सब चीजें कहने में बहुत अच्छी लगती है, कंपनी क्यों पे करेगी, ये तो कंपनी का इश्यू है ना, आपको डिफरेंस पता होना चाहिए फाइनल डिविडेंड और इंटरिम डिविडेंड। डिविडेंड का मतलब सबको समझा, फाइनल डिविडेंड का मतलब क्या होता है? पहले वो आप साल भर कंपनी बिजनेस करती है, उसके बाद कंपनी एजीएम ऑर्गेनाइज करती है साल भर बाद, उस एजीएम पे कंपनी अपने साल भर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दिखाती है, प्रॉफिट बताती है, और उसी एजीएम पे कंपनी डिविडेंड भी डिक्लेयर करती है। देखिए सुनिए, आपने कंपनी को पैसा दे दिया, फिर कंपनी ने साल भर उस पैसे से
बिजनेस किया, अब ईयर एंड होने के बाद कंपनी आपको आपका शेयर देना चाहती है। अरे यही समझ लीजिए, आप सब मेंबर्स हैं, मेरी कंपनी है, मैंने आप सब लोगों से मैंने 100 100 रुपीज लेके बिजनेस स्टार्ट किया, 200 लोगों से मैंने 100 रुपीज लिए, मेरे पास कितने हो गए 20,000 से मैंने बिजनेस स्टार्ट कर लिया, मैंने बिजनेस किया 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 किया, साल भर मैंने बिजनेस किया, साल के एंड में मुझे 400 रुपीज का प्रॉफिट हुआ, साल के एंड में मुझे 400 रुपीज का प्रॉफिट हुआ, तो कहीं ना कहीं ये प्रॉफिट आपके पैसे से हुआ है, आप लोग मेंबर्स हैं, तो ये 400 रुपीज मैं आप सब में बांटूंगा एट द एंड ऑफ द ईयर, क्योंकि साल के एंड में ही तो पता चलता है प्रॉफिट कितना हुआ है, तो एट द एंड ऑफ द ईयर जो डिविडेंड पे किया जाता है, एनुअल जनरल मीटिंग पे जो डिविडेंड डिक्लेयर किया जाता है और पे किया जाता है, उसे कहते हैं फाइनल डिविडेंड। फाइनल डिविडेंड टेक्निकली जा रहे हैं हम, फाइनल डिविडेंड इज द डिविडेंड विच इज डिक्लेयर्ड एंड पेड एट द एजीएम। ठीक है, रुकिए आराम से, अभी फाइनल डिविडेंड वो होता है जो एजीएम पे डिक्लेयर और पे किया जाए। ठीक है सर, इंटरिम डिविडेंड क्या होता है, ध्यान से सुनिए, इंटरिम डिविडेंड मतलब वो डिविडेंड जो कि देखिए ये एजीएम हुई 2015 की, यहां पे आप जो पे करेंगे वो क्या फाइनल डिविडेंड, ध्यान से सुनिएगा, ये एजीएम हो गया 2015 की, यहां पे जो आप पे करेंगे वो होगा फाइनल डिविडेंड, ये एजीएम हो गई 2016 की, यहां पर जो आप पे करेंगे वो भी होगा फाइनल डिविडेंड, ये 2015 का हो गया, ये 2016 का हो गया। सर ये तो फाइनल डिविडेंड है, आप इंटरिम डिविडेंड के ऊपर क्यों पढ़ा रहे हैं, इंटरिम डिविडेंड इज द डिविडेंड विच इज पेड इन बिटवीन ऑफ टू एनुअल जनरल मीटिंग, इस बीच में अगर कभी भी कोई डिविडेंड पे किया गया है तो उसे कहा जाएगा इंटरिम डिविडेंड, मतलब जो एजीएम एजीएम पे एवरी ईयर पे किया जाता है दैट इज फाइनल डिविडेंड, और जो अगर दो एजीएम के बीच में आप कोई डिविडेंड पे करना चाहते हैं इट इज नॉट मैंडेटरी, जरूरी नहीं है, आप अगर चाहते हैं तो आप पे कर सकते हैं, उसे कहते हैं इंटरिम डिविडेंड। साल के बीच में ऐसे ही हमारा मन हो गया, हमारा प्रॉफिट अच्छा हो रहा है, कोई भी रीजन है, हम डिविडेंड पे करना चाहते हैं साल के बीच में, हम पे कर सकते हैं बाय द नेम ऑफ इंटरिम डिविडेंड, और बाकी जो आप यहाँ पे जनरल मीटिंग्स पे करते हैं वो तो ऑफ कोर्स इज फाइनल डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड, बिल्कुल ठीक है, ये हुआ डिफरेंस बिटवीन फाइनल डिविडेंड एंड इंटरिम डिविडेंड। यस प्लीज, यही अब हम थोड़ा सा आगे जाएंगे, रुकिए आपके लिए डिविडेंड का चैप्टर हमने जस्ट स्टार्ट किया है, अभी हम आगे जाएंगे तब हम पढ़ेंगे कि डिविडेंड आप कहां कहां से पे कर सकते हैं, जस्ट वेट फॉर इट। ओके चलिए, यहां पे हमने क्या देखा, अभी तक हमने सिर्फ चैप्टर को स्टार्ट किया है कि जो डिविडेंड आप साल के एंड में पे करते हैं दैट इज कॉल्ड फाइनल डिविडेंड, और अगर आप दोनों साल के एंड के दोनों एजीएम के बीच में कभी भी पे करना चाहते हैं दैट इज कॉल्ड इंटरिम डिविडेंड, प्रोविजंस आर सेम। इंटरिम डिविडेंड बहुत हार्डली कोई कंपनी पे करती है, हर एक कंपनी जनरली फाइनल डिविडेंड पे करती है, इंटरिम डिविडेंड पे नहीं करती है। इंटरिम डिविडेंड के लिए यह लिख दिया गया है व्हाटएवर प्रोविजन इज देयर फॉर फाइनल डिविडेंड will be applicable as it is for interim dividend. तो आपको same provisions पढ़ने हैं, हम directly final dividend के lookout से ही पढ़ेंगे। अगर कोई company कभी interim dividend pay करती है, तो वो भी same provision follow करेगी। Very clear? चलिए, अब हम सबसे पहले आते हैं source of dividend। कि आखिर dividend pay कहाँ से किया जा सकता है? Source of dividend। देखेंगे सबसे पहला point। Out of the profits of the company for that year arrived के आगे क्या लिखा है? After providing depreciation in accordance to the provision of subsection 2 or सबसे पहले छोड़ दी, यहाँ पे इन्होंने क्या लिखा है? Dividend could be paid। हम सबसे पहले बैठ रहे हैं, dividend कहाँ कहाँ से pay किया जा सकता है? Dividend could be paid first current year profit। इस साल मेरा प्रॉफिट हुआ, उस साल से मैं डिविडेंड पे कर दूंगा, सबसे लॉजिकल तो यही है ना, बिल्कुल ठीक है। सेकंड पॉइंट, आउट ऑफ द प्रॉफिट ऑफ द कंपनी फॉर एनी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर, मतलब मेरे पुराने प्रॉफिट्स बचे हुए हैं कहां रखता हूं मैं? रिजर्व्स में।
मैं चाहूं तो मैं उन रिजर्व से भी पे कर सकता हूं. सो डिविडेंड कुड बी पेड ईदर करंट ईयर प्रॉफिट और प्रीवियस ईयर प्रॉफिट्स. और ओनली वन मोर थर्ड कंडीशन इज अलाउड. कभी कभी क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट आपको ग्रांट देती है. सेंट्रल ग्रांट मतलब क्या होता है, काइंड ऑफ डोनेशन. यू गेट इट. ग्रांट में जनरली ये रहता है कि कोई कंडीशन अटैच हो सकती है, जरूरी नहीं है, हो सकती है. तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको कोई भी पैसा दिया है, आप उस पैसे से भी डिविडेंड पे कर सकते हैं. सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट में अगर आपको कोई ग्रांट मिला है, तो डिविडेंड पे करने के तीन ही सोर्स हुए. ओनली थ्री सोर्सेज आर देयर आउट ऑफ विच यू कैन पे डिविडेंड. पहला हो गया सबसे इजी कि मेरा इस साल का प्रॉफिट हुआ और मैंने उससे डिविडेंड पे कर दिया. वेरी इजी एंड कंफर्टेबल, डन. या मेरा इस साल का, अभी एक डाउट आता है पॉइंट नंबर टू में, इस जगह पे एक डाउट आता है कि सर उन लोगों का इस साल प्रॉफिट नहीं हुआ फिर भी वो डिविडेंड पे करना चाहते हैं, ये तो बहुत गलत बात है सर कि प्रॉफिट नहीं हुआ तो डिविडेंड किस बात का. प्रॉफिट का टेक्निकल मींस तो यही होता है ना कि डिविडेंड का टेक्निकल मींस कि इस साल के प्रॉफिट में शेयर मिल रहा है. सर इस साल अगर प्रॉफिट नहीं हुआ तो वो डिविडेंड, वो कंपनी डिविडेंड क्यों डिक्लेयर करेगी. कर सकती है सर, पिछले साल का रिजर्व पड़ा है, समझ में आया, कर तो सकती है, पर क्यों करेगी. देखिए यार ध्यान से समझिए, क्या आपको लगता है कि एक कंपनी का प्रॉफिट हर ईयर एग्जैक्टली सेम होता होगा. इट इज इम्पॉसिबल. हर एक कंपनी का हर साल प्रॉफिट कम ज्यादा चेंज, फ्लक्चुएट तो ऑफकोर्स होगा ना, बट आप प्रैक्टिकली देखेंगे ना कंपनी के डिविडेंड्स वो सेम रहते हैं. डिविडेंड्स में फ्लक्चुएशन नहीं दिखता, वेयर एज प्रॉफिट में तो फ्लक्चुएशन होता है. उसका एक रीजन है, कंपनीज हमेशा चाहती हैं कि उनके जो मार्केट प्राइसेस है ना वो स्टेबल रहें. वो ये नहीं कि एकदम से बढ़े फिर एकदम से गिरे, वो चाहती है कि मार्केट प्राइसेस स्टेबल रहें. मार्केट प्राइसेस बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं डिविडेंड पे. जब भी आप डिविडेंड पे करते हैं उससे मार्केट प्राइस पे बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन आ सकती है. हेंस कंपनी ट्राइज टू मेंटेन अ फिक्स पैटर्न ऑफ डिविडेंड सो दैट मार्केट प्राइस में भी स्टेबिलिटी रहे. इस वजह से कंपनी के, मान लीजिए इस साल बहुत ज्यादा प्रॉफिट हुआ तो भी कंपनी उतना ज्यादा डिविडेंड पे नहीं करती है, कंपनी थोड़ा सा डिविडेंड और पे कर देगी. कंपनी को अगर लॉस भी हुआ कंपनी कोशिश करेगी कि वो डिविडेंड फिर भी पे कर दे. देखिए कैसा होता है, एज अ शेयर होल्डर यू डोंट केयर मच अबाउट द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स टिल यू आर पेड द डिविडेंड. द मोमेंट यू आर नॉट पेड द डिविडेंड ना, देयर आफ्टर यू विल गो एंड इंक्वायर कि हाँ इनको लॉस हो रहा है. अगर मान लीजिए आपको डिविडेंड मिल रहा है तो यू डोंट मच थिंक अबाउट इट कि हाँ इस साल में क्या हुआ क्या नहीं हुआ. Hence, a company tries to maintain its dividend. इस वजह से वो लॉस में भी पे कर सकती है. लास्ट पॉइंट कि कंपनी के पास अगर पैसा नहीं है तो गवर्नमेंट ग्रांट से भी पे कर सकती है. ये तीन होते हैं सोर्स ऑफ डिविडेंड. यस प्लीज. यस नहीं, इनका क्वेश्चन है कि अगर गवर्नमेंट ने ग्रांट दिए किसी स्पेसिफिक चीज के लिए तो उससे आप डिविडेंड पे नहीं कर सकते. आप देखिए उस पॉइंट को रीड करिए. आउट ऑफ मनी प्रोवाइडेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर द पेमेंट ऑफ डिविडेंड, फॉर द पेमेंट ऑफ डिविडेंड, किसी और पर्पस के लिए ग्रांट मिली है उससे आप यूज नहीं कर सकते. बिल्कुल ठीक है. चलिए लेफ्ट हैंड साइड आप इसे ड्रॉ कर लीजिए, ऐसे आप अच्छे से करिएगा. डिविडेंड तीन सोर्स, एग्जिस्टिंग प्रॉफिट, प्रीवियस ईयर प्रॉफिट, और प्रीवियस ईयर प्रॉफिट के नीचे आप एक चीज लिखेंगे, ये पता है क्या होते हैं, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स, या फिर आप इनको कहते हैं रिजर्व एंड सरप्लस. मतलब एक्चुअली आप पेइंग आउट ऑफ योर एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स और reserves and surplus, source of dividend. चलिए सबसे पहले आपसे एक टॉप चीज मैं डिस्कस करना चाहता हूँ. कुछ लोगों को एक बड़ा कंफ्यूजन रहता है, मतलब दिस इज समथिंग तो ऐसी जनरल, अभी तो डिविडेंड की बात नहीं है, ऐसे. डू यू थिंक कंपनी हैविंग प्रॉफिट एंड कंपनी हैविंग कैश इज वन एंड द सेम थिंग? प्रॉफिट और कैश दो अलग अलग कंसेप्ट है. हो सकता है कंपनी के पास ऑन पेपर लॉस हो बट स्टिल कंपनी के पास कैश रिजर्व्स हो सकता है कंपनी के पास ऑन पेपर बहुत सारे प्रॉफिट्स हो बट एक्चुअली कैश नहीं हो. तो ये दो अलग अलग कंसेप्ट हैं. व्हेनेवर, ध्यान से सुनिएगा,
व्हेनेवर यू डिक्लेयर अ डिविडेंड ना, व्हेनेवर यू डिक्लेयर अ डिविडेंड, एक चीज होती है, एक आप क्या करते हैं अपने प्रॉफिट को रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं और एक आप कैश जमा कराते हैं इन अ सेपरेट बैंक अकाउंट। ये दो अलग अलग कंडीशंस हैं। एक क्या करना होता है आपको, आपके बहुत सारे प्रॉफिट्स हैं आपके पीएनएल अकाउंट में, आप उस प्रॉफिट को वहां से लेकर एक सेपरेट रिजर्व में रख देते हैं। दिस इज जस्ट फॉर द सेक ऑफ बुक एंट्री। आप लोग बुक एंट्रीज बहुत बार नहीं करते क्या कि हाँ यहां से अकाउंट इस प्रॉफिट से हमने इस रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया, कैपिटल रिजर्व बनाते हैं आप बहुत बार, तो ये सब क्यों होता है? फॉर द सेक ऑफ बुक एंट्री। तो आपके सामने पहला पॉइंट जो दिख रहा है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉफिट टू रिजर्व। ये इतना सा कहता है दैट कंपनी शुड ट्रांसफर अ रीजनेबल अमाउंट ऑफ प्रॉफिट टू द रिजर्व फॉर पेमेंट ऑफ डिविडेंड। ध्यान से, सुनिए ध्यान से, ये है कि हमें अपना कुछ पार्ट रिजर्व में ट्रांसफर कर लेना चाहिए, ये कंडीशन अलग है, और कंपनी को सेपरेट बैंक अकाउंट में पैसे रखने चाहिए, वो कंडीशन अलग है। अभी इतना सा बताया मैंने आपने। अब हम लोग इन डिटेल एक एक चीज डिस्कस कर रहे हैं, सबका फोकस यहां पे। हम लोग कौन कौन सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, ट्रांसफर ऑफ प्रॉफिट टू रिजर्व और डिविडेंड इन केस ऑफ एब्सेंस और इनएडिक्वेसी ऑफ प्रॉफिट। देखिए यार, हो क्या रहा था, सबका फोकस यहां, एक कंपनी है, कंपनी का लॉस हुआ है और कंपनी डिविडेंड पे करने जा रही है। ध्यान से सुनिएगा, कंपनी का लॉस हुआ है और कंपनी डिविडेंड पे करने जा रही है, तो कहीं ना कहीं शक होता है, कहीं ना कहीं शक होता है आपको और मुझे नहीं, मेंबर्स को और कंपनी को नहीं, शक होता है क्रेडिटर्स को। क्रेडिटर्स को क्यों शक होता है? मान लीजिए कंपनी अगर इंसॉल्वेंसी की तरफ जा रही है, ध्यान से समझिएगा इस बात को, बहुत डिटेल है, प्रोविजन तो बहुत ईजी है लेकिन उसका बैकग्राउंड, अदरवाइज आपको लिमिट्स याद रखनी पड़ेगी। अगर आप बैकग्राउंड समझ गए तो लिमिट्स अपने आप समझ में आएगी। ध्यान से समझेंगे, क्रेडिटर्स को डर लगता है कि यार कंपनी कहीं ना कहीं लॉस में जा रही है, मतलब शायद इंसॉल्वेंट हो सकती है। अगर कंपनी इंसॉल्वेंट होगी, सबसे पहले पैसे का हक किसका है? हमारा, क्रेडिटर्स का। यार ये कंपनी लॉस में है फिर भी ये तो पैसा इन इक्विटी शेयर होल्डर्स को पे कर रही है, तो कहीं ना कहीं बाद में हमारे लिए पैसा कम बचेगा ना, वेयर एज वी शुड बी पेड फर्स्ट। क्रेडिटर्स को ये डर लग रहा था कि कहीं कंपनी लॉस के केस में भी डिविडेंड इस रीजन से तो पे नहीं कर रही कि वो डिविडेंड कंपनी के बाहर पे करना चाहती है, इक्विटी शेयर होल्डर्स को पैसा मिल जाए। इस वजह से देयर आर थ्री रेस्ट्रिक्शंस, ध्यान से सुनेंगे, देयर आर थ्री रेस्ट्रिक्शंस व्हिच हैव बीन पुट इन प्लेस कि अगर कंपनी वांट्स टू पे डिविडेंड इन केस ऑफ लॉस, इफ द कंपनी वांट्स टू पे डिविडेंड इन केस ऑफ लॉस, तो ये तीन रेस्ट्रिक्शन से कंप्लाई करना होगा। मतलब ये समझिए, इन तीनों को, ये तीनों रेस्ट्रिक्शंस हैं, पहले एक को कवर करना है, फिर दूसरे को कवर करना है, फिर तीसरे को कवर करना है। समझ लीजिए, देयर आर थ्री डोर्स, वन आफ्टर द अदर, आपको तीनों डोर से क्रॉस करना है, फिर जाकर आप डिविडेंड पे कर सकते हैं इन केस ऑफ लॉस। बिल्कुल ठीक है। अब आ जाइए आप लेफ्ट हैंड साइड जो डायग्राम है उसमें सब कुछ क्लियर होगा। चलिए, सबसे पहले बात कर रहे हैं हम इन केस ऑफ प्रॉफिट। अगर कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है, अगर कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है तो कंपनी को, देखिए सुनिए, ये जरूरी नहीं है कि कंपनी का 10 लाख का प्रॉफिट हुआ तो कंपनी 10 के 10 लाख ऐसे डिविडेंड पे कर दे। समझिए मेरी बात को, देखिए कंपनी को भी ग्रोथ के लिए पैसे की जरूरत होती है, तो व्हाट कंपनी कैन डू, कंपनी टोटल प्रॉफिट का कुछ हिस्सा रिजर्व में रख सकती है अपने पास और कुछ हिस्से को डिविडेंड के तौर पे कर सकती है। आप ये सोचिए, कल को आपका खुद का बिजनेस, ठीक है, आपने बिजनेस स्टार्ट किया फर्नीचर का आपने बिजनेस स्टार्ट किया, टुवर्ड्स द एंड ऑफ द ईयर आपका 10 लाख का प्रॉफिट हो गया फर्स्ट ईयर में ही, आप क्या 10 के 10 लेकर लाख लेकर उड़ा देंगे? आप क्या करेंगे, प्रोबेबली 5-6 लाख रुपए लेंगे आपके एक्सपेंडिचर के लिए और 3-4 लाख रुपए बिजनेस में ही रखेंगे, क्योंकि बिजनेस को भी कैश की जरूरत होती है, बिजनेस को भी ग्रोथ करना होता है। सेम पर्पस के लिए कंपनी भी कुछ पैसा ट्रांसफर कर देती है टू रिजर्व और बचे हुए पैसे को एज अ डिविडेंड पे कर देती है। चलिए, ये हुआ एक चीज, ये तो इनकेस ऑफ प्रॉफिट कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, थोड़ा पैसा हमने बचा के रख लिया, बचा हुआ पैसा मेंबर्स को डिवाइड कर दिया। चलिए ठीक है, बात आती है इनकेस ऑफ लॉस, कि इनकेस ऑफ लॉस में क्या होगा। इफ द कंपनी इज डिजायर, इफ द कंपनी डिजायर्स टू पे डिविडेंड इवन इन केस ऑफ लॉस, इट विल बी सब्जेक्ट टू थ्री रेस्ट्रिक्शंस। मतलब अगर कंपनी डिविडेंड पे करना चाहती है लॉस में कर सकती है, बट ये तीनों कंडीशंस, तीनों द्वार आपको क्रॉस करने होंगे, उसी के बाद में आप पे कर सकते हैं। एक एक करके रेस्ट्रिक्शन देखेंगे। फर्स्ट, रेट ऑफ डिविडेंड, कि डिविडेंड की रेट
मैक्सिमम कितनी हो सकती है? आप एक बार सोचिए, एक कंपनी है, एक कंपनी ने ईयर आज है 2015, 2012 में कंपनी ने डिविडेंड पे किया एट द रेट ऑफ 15%, 2012 में, 2013 में उसने पे किया एट द रेट ऑफ 16%, 2015 में 12, 13, 14, 2014 में उसने पे किया एट द रेट ऑफ 15%। मतलब देखिए क्या हो रहा है आप एग्जांपल में, 2012 15%, 2013 14%, 2014 16%, 2015 15%। अब ये तो इन सारे ईयर में प्रॉफिट हो रहा था और ये कंपनी डिविडेंड पे करी थी, डिविडेंड इस कंपनी ने इस रेट से डिविडेंड पे किया है। ये सब रेट समझ रहे हैं आपको, इस रेट से डिविडेंड पे किया। अब हुआ क्या यार, 2016 में कंपनी को लॉस हो गया, 2016 में कंपनी को लॉस हो गया। क्या कंपनी 16 में डिविडेंड पे कर सकती है? अभी तक जो हमने पढ़ा है, कर सकती है। कंपनी डिविडेंड पे करने की कोशिश कर रही है 25%। इज इट लॉजिकल, इज इट रीजनेबल? मतलब जब आपको प्रॉफिट होता था तब तो आप 15% के आसपास पे किया करते थे, और जब आपको लॉस हो रहा है तब आप 25% कैसे पे कर रहे हैं? दिस डज नॉट लुक रीजनेबल एट ऑल। तो यहां पे कंपनी लॉ प्रोविजन ले आया है, इन केस अ कंपनी वांट्स टू पे डिविडेंड इवन इन केस ऑफ लॉस। लिखिए मैक्सिमम रेट के आगे, मैक्सिमम रेट इज इक्वल टू एवरेज ऑफ प्रीसीडिंग 3 years, एवरेज ऑफ प्रीसीडिंग थ्री ईयर्स। आप लोग पूरा लिखेंगे, इसका मतलब क्या हुआ? आज हम 2016 में पे करना चाहते हैं तो आप लेंगे 2000, कौन कौन सा ईयर लेंगे आप? 13, 14 एंड 15। इन तीनों का एवरेज क्या आ रहा है? 15%। तो मैक्सिमम रेट एट विच यू कैन पे डिविडेंड इज 15%। बिल्कुल समझा? फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन इज मैक्सिमम रेट, कि आपके डिविडेंड की मैक्सिमम रेट क्या हो सकती है। बिल्कुल क्लियर है? चलिए इसके बाद हम देख रहे हैं सेकेंड पॉइंट, रेस्ट्रिक्शन नंबर टू, मैक्सिमम अमाउंट टू बी ड्रॉन फ्रॉम रिजर्व्स। फ्रॉम रिजर्व्स क्यों? अरे यारों, इस साल तो प्रॉफिट नहीं हुए ना, हम लोग हमारे पुराने रिजर्व से पे कर रहे हैं। तो सेकेंड पॉइंट में हम पढ़ रहे हैं मैक्सिमम अमाउंट टू बी ड्रॉन फ्रॉम रिजर्व्स। ध्यान से देखेंगे, 10% ऑफ व्हाट? रुकिए, मतलब आप देखेंगे कि आपकी कंपनी के पेड अप कैपिटल कितने हैं, आप देखेंगे आपकी कंपनी के फ्री रिजर्व्स कितने हैं, अपन दोनों का टोटल करेंगे, वो टोटल करने के बाद उसका 10% इज द मैक्सिमम अमाउंट यू कैन ड्रॉ फ्रॉम रिजर्व्स, इज द मैक्सिमम अमाउंट यू कैन ड्रॉ फ्रॉम रिजर्व्स। सिर्फ आप इतना ही पैसा रिजर्व से ड्रॉ कर सकते हैं। फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन है विद रिस्पेक्ट टू रेट ऑफ पेमेंट, सेकेंड रेस्ट्रिक्शन है विद रिस्पेक्ट टू अमाउंट यू कैन ड्रॉ फ्रॉम रिजर्व, और लास्ट रेस्ट्रिक्शन है, यस प्लीज, नहीं मिनिमम तो वो नहीं पे करना चाहे तो नहीं पे करेगी ना, मिनिमम रेट की तो बात ही नहीं आती। ये हम क्या पढ़ रहे हैं, कंपनी का लॉस हुआ है फिर भी कंपनी डिविडेंड पे करना चाहती है। देखिए जनरली लॉस हुआ है तो लॉ तो कह रहा है पे मत करिए, तो मिनिमम रेट की तो बात ही नहीं आती है। आप नहीं पे कर रहे हैं तो अच्छी बात है लॉ के हिसाब से, अगर फिर भी आप पे करना चाहते हैं, दिस इज द मैक्सिमम रेट एट विच यू कैन पे डिविडेंड, दिस इज द मैक्सिमम रेट एट विच यू पे डिविडेंड। अरे यारो ये समझिए, सुनिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आई वाज थिंकिंग कि उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी बट फिर भी ले लेते हैं। एवरी ईयर क्या होता है यारो, सुनिए, आपकी बर्थडे आती है मई में आपकी बर्थडे आती है, आप हमेशा मार्च अप्रैल में एग्जाम देते हैं और आप रिजल्ट आता है, आपका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, फिर आप अपनी बर्थडे पार्टी देते हैं हर साल आप ऐसे ही करते हैं। इस साल क्या हुआ यारो पता है, आप फेल हो गए, इस साल आप फेल हो गए, फिर भी आप पापा के पास गए, पापा मैं फिर फेल हो गया, सेंटर फ्रेश का एड देखा होगा आपने, है ना, पापा मैं फिर फेल हो गया, आप पापा के पास गए कि पापा मैं फेल हो गया, मुझे लेकिन बर्थडे पार्टी देनी है। या तो पापा आपको मना कर देंगे, हुड नहीं देनी, क्या बर्थडे पार्टी फेल हो गए, या फिर आप बहुत इंसिस्ट करते हैं तो भी कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे, पापा क्या पिछले 3 साल में आप अच्छे हमेशा पास हो जाते थे तो आपके पिताजी आपको 20,000 रुपए देते थे, जाओ बेटा उड़ाओ, 20,000 रुपए हर साल दे दिया करते थे, इस साल आप फेल हो गए तो क्या 20 से ज्यादा मांगने की हिम्मत भी करेंगे? अरे कम से कम कोई बात नहीं, आप 20 ही दे दो,
तो दिस ईयर इन केस ऑफ लॉस इफ इट ऑल यू आर ट्राइंग टू पे डिविडेंड यू कैन पे बट मैक्सिमम रेट कुड बी द एवरेज ऑफ प्रीसीडिंग थ्री इयर्स के तीन साल से जो पे कर रहे हैं उसके एवरेज से ज्यादा पे नहीं करने देंगे. नेक्स्ट रेस्ट्रिक्शन इज अबाउट अमाउंट कितना विड्रॉ कर सकते हैं दैट इज 10% ऑफ पेड अप कैपिटल एंड फ्री रिजर्व्स. थर्ड पॉइंट है बैलेंस ऑफ रिजर्व्स. ये पता है क्या कह रहा है आफ्टर ध्यान से समझिएगा आफ्टर टेकिंग द अमाउंट फ्रॉम द रिजर्व देयर मस्ट बी समथिंग इन द रिजर्व एज वेल. मतलब मैंने रिजर्व से पैसा निकाल लिया कितना निकाल सकता हूं मैक्सिमम 10% मैक्सिमम 10% निकाल सकता हूं ऑफ पेड अप शेयर कैपिटल एंड फ्री रिजर्व्स. वो निकालने के बाद रिजर्व्स खाली नहीं होना चाहिए. आपने जो पैसा निकालना है वो निकालने के बाद भी रिजर्व के अंदर पैसे बचने चाहिए. फिफ्टीन परसेंट ऑफ पेड अप कैपिटल मतलब इतना तो रिजर्व में बचना ही चाहिए. ये तीनों कंडीशंस आपको साथ में कंप्लाई करनी होती है. मतलब ये नहीं कि एक कर ली. देखिए सुनिए पहली कंडीशन को कंप्लाई करेंगे तो आपको रेट मिलेगी मैक्सिमम रेट एट विच यू पे के डिविडेंड. ठीक है सेकंड कंडीशन कंप्लाई करेंगे सेकंड कंडीशन आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चलेगा मैक्सिमम अमाउंट यू कैन यूज. ठीक है फिर आप थर्ड कंडीशन में देखेंगे कि जो आपने मैक्सिमम अमाउंट निकाला है ना इसके बाद उसमें 15% बच तो रहा है ना. अगर 15% नहीं बच रहा है तो आपको शायद अपने हाथ से वापस उसमें देना होगा. सेकेंड और थर्ड कंडीशन से आपको अमाउंट मिलेगा आप कितना यूज कर सकते हैं. फर्स्ट कंडीशन से आपको रेट मिलेगी. इन दोनों के हिसाब से फिर आप पेमेंट करेंगे. मतलब ना तो इस रेट से ज्यादा पे कर सकते हैं ना ही इस अमाउंट से ज्यादा पे कर सकते हैं. तो इन दोनों को कंसिडर करते हुए देयर आफ्टर यू विल पे द डिविडेंड इन केस ऑफ लॉस. पूरे डिविडेंड चैप्टर में दिस इज द ओनली पार्ट जो अगर समझने में तकलीफ आती है तो आती है. बाकी तो सब कुछ बहुत ही कंफर्टेबल है. आई डोंट गेस हमें वहां पे भी आएगी. वापस एक बार हम पूरा रिवाइज करते हैं. डिविडेंड पेमेंट की बात कर रही है. फर्स्ट बात हो गई इनकेस ऑफ प्रॉफिट. प्रॉफिट में कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं. आप चाहे तो पूरे डिविडेंड का प्रॉफिट पे कर दिए. बाकी जनरली हम सजेस्ट करते हैं कि आप पूरे जो प्रॉफिट हुआ ना उसका थोड़ा पार्ट आप अपने फ्यूचर के लिए रखिए रिजर्व्स में और बाकी पार्ट को आप ऐसे डिविडेंड बांट दीजिए. प्रॉफिट में कोई इशू नहीं है. अगर लॉस हो रहा है तो या तो आप डिविडेंड पे ही मत करिए कोई प्रॉब्लम नहीं है. अगर आप पे करना चाहते हैं तो देयर मस्ट बी थ्री कंडीशंस व्हिच हैज टू बी सैटिस्फाइड. द फर्स्ट कंडीशन बीइंग विद रिस्पेक्ट टू रेट ऑफ डिविडेंड. रेट ऑफ डिविडेंड इतना सा कहता है कि मैक्सिमम रेट कुड बी एवरेज ऑफ प्रीसीडिंग थ्री इयर्स. ठीक है पहला रेट ऑफ डिविडेंड में आपको एक रेट पता चल गई कि मैं इससे ज्यादा रेट से डिविडेंड पे नहीं कर सकता. मान लीजिए वो आ गई 12%. आपने 12% लेके साइड में रख दी कि मैक्सिमम आप 12% पे ही पे कर सकते हैं. उसके बाद में सेकंड कंडीशन ने कहा कि मैक्सिमम अमाउंट आपके पास रिजर्व्स था. आपने रिजर्व्स में देखा कि हाँ पैसा है. मैक्सिमम कितना ले सकते हैं? पेड अप शेयर कैपिटल फ्री रिजर्व्स का 15%. आपने देखा 10% ले सकते हैं. आपने उन रिजर्व्स के अंदर से वो 10% अमाउंट निकाल लिया. उसके बाद आप जा ही रहे थे कि आपको थर्ड कंडीश्योन दिखी. यू हैव टू मेक श्योर आपने ये 10% निकाल लिया है उसके बाद भी उसमें कितना बचना चाहिए? 15% ऑफ पेड अप कैपिटल. आपने देखा 15% है आप ये लेके जा सकते हैं. अगर 15% से कम है आपको थोड़ा पैसा वापस देना होगा. बचा हुआ पैसा आप ले जा सकते हैं. 12% आ चुका है और आपके पास अमाउंट आ चुका है. अब आप डिविडेंड पे करेंगे इन दोनों को कंसिडर करते हुए. मैक्सिमम रेट 12% हो सकती है. मैक्सिमम अमाउंट ये हो सकता है. इसमें से जो भी लोअर होगा ऑफ कोर्स आपको लोअर से पे करना होगा. डिविडेंड. एक बार आप इसे देखिए और जो भी पेन डाउन करना है पेन डाउन कर लीजिए.
पेन डाउन किया आपने ये सब कुछ, वापस एक बार बड़े ही कंफर्टेबली तीन रेस्ट्रिक्शंस हैं जो कि साथ में कंप्लाई होने चाहिए। फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन क्या कहता है, विद रिस्पेक्ट टू मैक्सिमम रेट, वो कितनी हो सकती है, प्रीवियस थ्री इयर्स का एवरेज, वो मैक्सिमम है। सेकेंड इज विद रिस्पेक्ट टू अमाउंट, अमाउंट कितना हो सकता है मैक्सिमम 10% ऑफ। और लास्टली देखा विद रिस्पेक्ट टू बैलेंस ऑफ रिजर्व, कि रिजर्व में बैलेंस कितना बचना चाहिए, 15% ऑफ पेड अप कैपिटल। बिल्कुल ठीक है, ये है अगर आप डिविडेंड पे करना चाहते हैं इन केस ऑफ लॉस लॉस लॉस। अब आएगा जो क्वेश्चन आपने चैप्टर के शुरू में पूछ लिया था उसका आंसर, यहां पे डिविडेंड टू बी डिक्लेयर्ड फ्रॉम फ्री रिजर्व्स ओनली। सर फ्री रिजर्व्स का मतलब क्या होता है, अरे फ्री रिजर्व्स मींस वो रिजर्व्स जो आपने आपके एक्चुअली बिजनेस से कमाए हैं। मतलब क्या सर, ध्यान से देखेंगे, फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट, आप डिविडेंड पे करेंगे, फ्री रिजर्व्स मीन सच रिजर्व्स व्हिच एज पर द लेटेस्ट ऑडिटेड बैलेंस शीट ऑफ द कंपनी आर अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन एज डिविडेंड। मतलब क्या, ध्यान से, फर्स्ट पॉइंट, एनी अमाउंट, ध्यान से पढ़ेंगे एक एक वर्ड को, एनी अमाउंट रिप्रेजेंटिंग अनरियलाइज्ड गेन, अनरियलाइज्ड गेन, नोशनल गेन और रिवैल्यूएशन ऑफ असेट्स वेदर शोन एज रिजर्व और अदरवाइज यू कैन नॉट यूज दिस अमाउंट। अनरियलाइज्ड गेन का मतलब क्या हुआ, अरे गेन होगा बट अभी तक रियलाइज नहीं हुआ है। नोशनल गेन का मतलब क्या हुआ, आपके पॉकेट में कोई फायदा नहीं हुआ, वो सिर्फ एक फायदा है जो आपको पता है होगा लेकिन वो आपको एक्चुअली कैश का इनफ्लो नहीं हुआ है, यू कैन नॉट यूज सच अमाउंट। उसके बाद में एनी चेंज इन कैरिंग अमाउंट ऑफ एन असेट और ऑफ अ लायबिलिटी रिकॉग्नाइज्ड इन इक्विटी इंक्लूडिंग सरप्लस इन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ऑन मेजरमेंट ऑफ असेट और लायबिलिटी एट अ फेयर वैल्यू शैल नॉट बी ट्रीटेड। अगर कहीं पे भी आप असेट की वैल्यू बढ़ रही है वगैरह ये सब आप कर रहे हैं तो नहीं कर सकते। आपको एक नटशेल में बताऊं, एकदम नटशेल में, वो प्रॉफिट जो आपको कैश में रिसीव होता है, वो प्रॉफिट जो आपको कैश में रिसीव होता है आप उसी से डिविडेंड पे कर सकते हैं। अरे यार मेरे असेट की वैल्यू थी 5 लाख, अभी अभी मैंने उसका मार्केट में वैल्यूएशन करवाया तो वैल्यू हो गई 10 लाख, तो मैं मेरा रिजर्व बढ़ा देता हूँ 5 लाख से। यहाँ पे देखिए बैलेंस शीट है, यहाँ पे मैंने असेट की वैल्यू 5 से 10 लाख कर दी, यहाँ पे मैं रिवैल्यूएशन रिजर्व कर देता हूँ 5 लाख, बैलेंस शीट मैच हो गई, सब कुछ ठीक है। लेकिन ये जो रिजर्व का अमाउंट है ना, ये रिजर्व का अमाउंट आई कैन नॉट यूज, रिजर्व का अकाउंट आई कैन नॉट यूज। ठीक है, इसके बाद हम आगे जाएंगे, एक और बार पढ़ेंगे इस बारे में हम टुवर्ड्स द एंड ऑफ दिस चैप्टर। इसके बाद में आता है डिक्लेरेशन ऑफ इंटरिम डिविडेंड। सर इंटरिम डिविडेंड तो आपने बता दिया, इंटरिम डिविडेंड वो डिविडेंड होता है कि जो कि दो एजीएम के बीच में होता है। अरे यारों पता है क्या लिखा है यहां पे लिखा है व्हाट इफ, बहुत ही गजब की बात कर दी है कंपनी ने, व्हाट इफ अ कंपनी वांट्स टू पे इंटरिम डिविडेंड इन केस ऑफ लॉस। आप समझ रहे हैं, कंपनी का अभी ईयर चल रहा है, अभी तक का जो ईयर हुआ ना उसमें कंपनी का लॉस चल रहा है और फिर भी कंपनी इंटरिम डिविडेंड पे करना चाहती है, क्यों करेगी सर? ऑफ कोर्स नहीं करेगी, ऑफ कोर्स नहीं करेगी। इफ एट ऑल अ कंपनी वांट्स टू, इफ एट ऑल अ कंपनी वांट्स टू डू सो, तो फिर क्या होगा, तो फिर क्या होगा? अगर कंपनी करना ही चाह रही है तो फिर क्या होगा? आप लोग ध्यान से देखें इसके अंदर क्या लिखा है, इफ एट ऑल द कंपनी वांट्स टू डू सो, उसको एक कंडीशन रखी गई है, बस अंडरलाइन कर लीजिए लास्ट 3 लाइंस को, और ये आप लाइंस पढ़ चुके हैं आप तो कंफ्यूजन आपको बिल्कुल भी नहीं होगा। हम ऊपर ये कंडीशन 1 पढ़ चुके हैं, बिल्कुल ठीक है, कोई कंफ्यूजन यहां पे? इंटरिम डिविडेंड पे कर रही है लॉस के केस में, अरे वैसे तो नहीं करना चाहिए पर अगर कर रहे हो यू जस्ट हैव टू फॉलो दिस प्रोविजन कि आपको पिछले 3 साल का एवरेज देखना है, उससे ज्यादा रेट से आप डिविडेंड पे नहीं कर सकते। अब ये आ रहा है जिसकी मैंने आपको शुरू में बात की थी, अमाउंट ऑफ डिविडेंड टू बी डिपॉजिटेड इन स्पेशल अकाउंट ऑफ अ शेड्यूल बैंक। आप जब भी
डिविडेंड डिक्लेयर करते हैं ना यारों, आपको डिविडेंड डिक्लेयर करते ही, डिविडेंड डिक्लेयर करते ही नेक्स्ट 5 डेज के अंदर उसे एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रख देना है। ध्यान से समझेंगे आप लोग इस बात को, हम टुवर्ड्स द एंड एक फ्लो ऑफ डिविडेंड देखेंगे, वहां पे आपको ये सब चीजें बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आएगी। अभी ये समझिए, आज कंपनी ने एनुअल जनरल मीटिंग में डिविडेंड डिक्लेयर किया, डिविडेंड डिक्लेयर करते ही नेक्स्ट 5 डेज के अंदर कंपनी को वो पैसा एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है, बस कंपनी को पैसा एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है। चलिए उसके बाद में लिखा है मोड ऑफ पेमेंट, मोड ऑफ पेमेंट डिविडेंड का रहता है चेक, वारंट और इलेक्ट्रॉनिक मोड। यारों कहते हैं, आपने पढ़ा होगा ना कि डिविडेंड में आपने एक चीज पढ़ी थी, डिविडेंड हैज टू पेड इन कैश ओनली, ये पढ़ा है आपने, डिविडेंड हैज टू बी पेड इन कैश ओनली ऐसा कहते हैं। उसका मतलब ये नहीं है कि आपको हार्ड कैश में देना है, उसका मतलब होता है यू कैन नॉट पे डिविडेंड इन काइंड, उसका मतलब होता है यू कैन नॉट पे डिविडेंड इन काइंड। मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि मान लीजिए मेरी इंडस्ट्री है हिंदुस्तान लीवर, हिंदुस्तान लीवर का बिजनेस है, मैं क्या कर रहा हूं, मेरे सारे शेयर होल्डर्स को मैंने इस बार एक एक शैम्पू दिया इन डिविडेंड, क्या ये आप एक एक शैम्पू लेकर जाइए, अरे यारो डिविडेंड कैन नॉट बी पेड इन काइंड, डिविडेंड हैज टू बी पेड इन कैश। कैश से उनका मतलब है आप चेक से पे कर सकते हैं, वारंट से पे कर सकते हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक मोड से पे कर सकते हैं। उसके बाद में आपको लास्ट में दिख रहा है पनिशमेंट फॉर फेलियर टू डिस्ट्रीब्यूट डिविडेंड, कि अगर कभी भी आपने डिविडेंड पे करने में फेलियर किया तो आपको 1000 रुपए पर डे का फाइन, 2 साल का फाइन और 18% का इंटरेस्ट पे करना है। ये तो हो गया। अब एक चीज है उसमें मुझे आपका फोकस 100% चाहिए, सबका ध्यान मुझे यही चाहिए, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल थिंग। उससे क्या होता है, उससे द एंटायर चैप्टर, एक्चुअली यू गेट टू अंडरस्टैंड द एंटायर चैप्टर एडवांस। सब लोग ध्यान से, इसके लेफ्ट हैंड साइड वाला पेज तो खाली है ना, उस पे हेडिंग दीजिए फ्लो ऑफ डिविडेंड, हेडिंग दीजिए फ्लो ऑफ डिविडेंड। फ्लो ऑफ डिविडेंड देखिए, अब मैं आपको कुछ समझा रहा हूं, सबका फोकस यहां पे चाहिए मुझे 100%। अभी तक आपने चैप्टर में प्रोविजन पढ़ लिए, अगर क्वेश्चन आते हैं तो वो उन पे से आते हैं, बट एक बार डिविडेंड समझ में तो आना चाहिए ना, काम कैसे करता है, मैं आपको समझा रहा हूं, सबका फोकस यहां। डिविडेंड यारों कैसे होता है, देखिए साल भर आपने बिजनेस किया है, साल भर आपने कंफर्टेबली बिजनेस कर लिया है, उसके बाद में जाके साल के एंड में आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग होती है, आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग होती है। उस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में सबसे पहले स्टार्ट कहां से हो रहा है, ये कहां चला गया, आपकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग हो रही है, इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग पे, इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एक्चुअली रिकमेंड करते हैं, थैंक यू सो मच, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हो रही है, इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग पे, ध्यान से देखिए आप सब लोग यहां पे, ये बोर्ड मीटिंग है, ये बोर्ड मीटिंग पे ये लोग क्या करते हैं, दीस पीपल रिकमेंड द रेट ऑफ डिविडेंड। सुनिए मेरी बात को, बोर्ड को पावर नहीं है टू डिक्लेयर द डिविडेंड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है ना, उनके पास कोई पावर नहीं है। ये लोग यहां पे क्या करते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखते हैं और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखने के बाद में सोचते हैं कि इस साल हमें कितना डिविडेंड पे करना चाहिए, दे रिकमेंड रेट ऑफ डिविडेंड। सर रिकमेंड करते हैं, रिकमेंड किसे करते हैं, दे रिकमेंड द रेट ऑफ डिविडेंड एजीएम पे, एजीएम पे डिसीजन कौन लेता है मुझे बताइए, शेयर होल्डर्स ही। मतलब होता क्या है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रेट रिकमेंड करते हैं एजीएम में, अब एजीएम में वो शेयर होल्डर्स ही डिसाइड करेंगे किस रेट पे करना है। मतलब अगर आप शेयर होल्डर्स हैं, आप ही डिसाइड करेंगे कि आपको किस रेट पे डिविडेंड मिलना चाहिए। समझ लीजिए इन्होंने रेट जो रिकमेंड की है दैट इज 15%, 15% रिकमेंड कर दी। नाउ यहां पे फाइनलाइज एजीएम के ऊपर शेयर होल्डर्स फाइनलाइज करते हैं और डिक्लेयर करते हैं, बिल्कुल ठीक है, बट यहां पर एक रेस्ट्रिक्शन है बहुत बड़ा, ध्यान से सुनिएगा, शेयर होल्डर्स कैन रिड्यूस द रेट ऑफ डिविडेंड बट शेयर होल्डर्स कैन नॉट इंक्रीज द रेट ऑफ डिविडेंड। मेरी बात को समझिए, अगर इंक्रीज करना अलाउ कर दिया तो कंपनी का दिवाला नहीं निकल जाएगा,
तो शेयर होल्डर्स को ये पावर दी है, या तो आप 15% को ही फाइनलाइज कर दीजिए, ये जो रिकमेंडेड रेट है ना, इस रिकमेंडेड रेट को शेयर होल्डर्स या तो कम कर सकते हैं, अगर शेयर होल्डर्स चाहते हैं नहीं नहीं यार कंपनी कम ही पे करे, कंपनी अपने आप पैसा रहे और ग्रोथ करे, हमारे शेयर की वैल्यू बढ़ेगी, अच्छी बात है, अगर शेयर होल्डर्स चाहते हैं, अगर शेयर होल्डर्स चाहते हैं इस रेट को कम करना, तो वो कम कर सकते हैं, लेकिन वो रेट को नहीं बढ़ा सकते। तो यहां पर एजीएम पे इवेंचुअली शेयर होल्डर्स फाइनलाइज और डिक्लेयर करते हैं, एंड व्हाइल फाइनलाइजिंग दे कैन रिड्यूस द रेट बट दे कैन नॉट रिड्यूस द रेट की पावर दी गई है, लेकिन दे कैन नॉट इंक्रीज द रेट। ये हो गया यहां पे। चलिए ठीक है सर, यहां तक समझ में आया, कोई प्रॉब्लम है यहां तक? खत्म हुआ। अब इसके बाद क्या होता है, एक टाइम पे शेयर होल्डर ने डिक्लेयर कर दिया, ध्यान से समझिएगा, इसके आगे पूरा फ्लो चल रहा है, शेयर होल्डर्स ने यहां पर डिक्लेयर कर दिया, जैसे ही शेयर होल्डर्स ने डिक्लेयर किया है, अब देखिए क्या हो गया यहां पे, स्टेप हम आगे बढ़ रहे हैं, यहां पर एजीएम पे डिविडेंड डिक्लेयर्ड एट एजीएम, एजीएम डिविडेंड डिक्लेयर हो गया, इसके विद इन 5 days आपको क्या करना है, सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है, बिल्कुल ठीक है, तो क्लियर है, डिविडेंड डिक्लेयर करते ही नेक्स्ट 5 days के अंदर, डिविडेंड डिक्लेयर करते ही पहली चीज जो आप करेंगे वो है डिपॉजिट द अमाउंट इन सेपरेट बैंक अकाउंट विद इन 5 days, बिल्कुल क्लियर है। इसके आगे आपको एक और चीज का ध्यान रखना है, आपने सेपरेट बैंक अकाउंट में रख दिया विद इन 5 days, द डिविडेंड हैज टू बी पेड विद इन 30 days ऑफ डिक्लेरेशन। आज आपने डिक्लेयर किया, उससे 5 दिन के अंदर, ध्यान से सुनेंगे आप एंड में पेन डाउन करेंगे, आपने डिविडेंड डिक्लेयर किया उससे 5 दिन के अंदर आपको सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है, ठीक है, और उससे 30 days के अंदर आपको डिविडेंड एक्चुअली पे करना है, डिविडेंड डिपॉजिट द अमाउंट इन सेपरेट बैंक अकाउंट, पे द डिविडेंड टू शेयर होल्डर्स विद इन 30 days, कि आपको 30 days के अंदर डिविडेंड का अमाउंट पे भी करना है, ठीक है सर। अब क्या हुआ, हमने पे करने की कोशिश की, हम पे कर रहे हैं, लेकिन अगर मान लीजिए शेयर होल्डर क्लेम ही नहीं कर रहा है, तो हम क्या करें, हम उसको घर पे जाके तो पैसे नहीं दे सकते, हमने उसे चेक दे दिया बट वो चेक बैंक में डिपॉजिट ही नहीं कर रहा है, देखिए हमने हमारे सेपरेट बैंक अकाउंट पैसा रख रखा है, उसे चेक भी दे दिया, जब वो लेने आएगा तब तो उसको पैसे मिल जाएंगे, बट सर वो पैसे ही लेने नहीं आ रहा है, पैसा मेरे पास ही है, पैसा मेरे पास ही है, तो फिर क्या, ध्यान से, फ्लो ऑफ डिविडेंड, पूरा फ्लो हो रहा है डिविडेंड, देखिए हर एक स्टेप पे डिविडेंड कम होता रहेगा, जिन जिन लोगों ने क्लेम कर दिया उनको मिल जाएगा, उसके बाद में क्या आ रहा है, ध्यान से, इफ नॉट पेड विद इन 30 days, 30 days के अंदर पे नहीं हो पाया, हमने हमारी तरफ से कोशिश की थी फिर भी 30 days में पे नहीं हो पाया, ध्यान से, ट्रांसफर टू अनपेड डिविडेंड अकाउंट विद इन नेक्स्ट 7 days, ध्यान से क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं आपको 30 days में तो पे कर देना है, अगर 30 days में पे नहीं कर पाए तो यू हैव टू ट्रांसफर दिस अमाउंट जो आपने रख रखा था इनटू अ सेपरेट अकाउंट कॉल्ड अनपेड डिविडेंड अकाउंट, एक अनपेड डिविडेंड अकाउंट करके आप अकाउंट खोलेंगे, उस अकाउंट में आपको पैसा ट्रांसफर करना है विद इन 7 days, सर 7 days कहां से स्टार्ट होंगे, वो 30 days एक्सपायर हो गए, उसके 30 days में आप पे नहीं कर पाए तो 7 दिन के अंदर आपको एक अनपेड डिविडेंड अकाउंट में मेंटेन करके रखना है। अब देखिए कैसा है, इस अकाउंट में क्यों रख रखा है सर, इस अकाउंट में रख रखा है और उन सबका नाम वेबसाइट पे भी दे देते हैं हम, कि आप सबका नाम हमने, आप सबका डिविडेंड हमने अनपेड डिविडेंड अकाउंट में मेंटेन करके रखा है, आप लोग कृपया करके आकर अपना डिविडेंड ले जाइए, इफ एट ऑल, ध्यान से सुनिएगा, इफ डिविडेंड इज इन अनपेड डिविडेंड
अकाउंट फॉर 7 ईयर्स, 7 सालों से जो पैसा है वो अनपेड डिविडेंड अकाउंट में ही है. अगर ये कंडीशन आती है, देयर आफ्टर यू हैव टू ट्रांसफर द अमाउंट टू IEPF, which is Investor Education Protection Fund. ये है पूरा फ्लो ऑफ डिविडेंड. ध्यान से पहले हम लोग लिखेंगे तो आप खुद आपको देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी. ट्रस्ट मी, सब लोग यहां पर आइए. सबसे पहले डिविडेंड की शुरुआत कहां से होती है? डिविडेंड हैज बीन रिकमेंडेड बाय बोर्ड. बोर्ड से डिविडेंड की रेट रिकमेंड करता है. ठीक है, बोर्ड ने डिविडेंड की रेट को एक बार रिकमेंड कर दिया, उसके बाद में AGM पे वो फाइनलाइज होती है. क्या शेयर होल्डर रेट को बढ़ा सकते हैं? शेयर होल्डर रेट को कम जरूर कर सकते हैं. ठीक है, शेयर होल्डर के पास रेट आ गई, शेयर होल्डर ने जो रेट थी उसी पे फाइनलाइज कर दिया, डिक्लेयर कर दिया. अब डिक्लेयर करने से टिक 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 चालू हो जाता है दो चीजों के लिए. एक तो क्या, 5 डेज के अंदर आपको सेपरेट बैंक अकाउंट में रखना है, ठीक है, और 30 डेज के अंदर पे भी करना है. अगर 30 डेज में पे नहीं कर पाए तो फिर 7 डेज के अंदर अनपेड डिविडेंड अकाउंट में रखना है, और अगर उस अकाउंट में मनी इज देयर फॉर तो वो ट्रांसफर हो जाएगी इन्वेस्टर एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन फंड में. फिर वहां पे वो सबकी भलाई के लिए यूज किया था. इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड फिर किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए यूज नहीं किया जाता है. जैसे कि देखिए, अभी तक जो वो पैसा था वो तो स्पेसिफिक पर्सन का था. इन्वेस्टर प्रोटेक्शन का जो पैसा होता है वो सबके लिए यूज किया जाता है, सबके प्रोटेक्शन के लिए, सबके अवेयरनेस के लिए, सबके एजुकेशन के लिए. दिस इज समथिंग विच एक्चुअली कंप्लीट्स द चैप्टर. जो हमने पढ़ा वो सब था. एग्जाम रिकॉर्ड में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं. This is something to complete the chapter to understand कि how a dividend actually flows. कि dividend कहाँ से कहाँ जाके कहाँ से flow होता है. Pen it down and thereafter we'll start with another chapter. Just a minute. आप लोग अभी first half को pen down करेंगे या आप कैसे करेंगे? हाँ, first half को कर लीजिए पहले. इससे छोटा करूँगा तो आपको दिखेगा नहीं ना. Okay. डाउन कर लीजिए आप लोग आराम से. यस, नो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग. यहां पे 1 और 2 है ना, दोनों वहीं से स्टार्ट हो जाते हैं डिक्लेरेशन से. फ्रॉम द डेट ऑफ डिक्लेरेशन विद इन 5 डेज सेपरेट बैंक अकाउंट, फ्रॉम द डेट ऑफ डिक्लेरेशन विद इन 30 डेज यू नीड टू पे. 5 डेज और 30 डेज दोनों साथ में शुरू हो जाते हैं. यस, सॉरी, कौन सी एंट्री पास नहीं कर? नहीं, देखिए वो कैसा हो रहा है, हमारे कंपनी का एक बैंक अकाउंट है. ठीक है, कंपनी का बैंक अकाउंट है, हम उसके अंदर तो बहुत सारा पैसा है. हम जो डिविडेंड पे करना है ना, उसको एक वहीं उस बैंक अकाउंट से निकाल के एक सेपरेट बैंक अकाउंट में करते हैं. ऑफ कोर्स उसकी एंट्री पास होगी, एंट्री पास होगी बुक्स में कि आपने इस, मतलब बैंक अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट ही होगा, लेकिन ये समझिए नाम होगा ना स्पेसिफिक बैंक का. अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स प्रैक्टिकली देखे हैं, उसके अंदर ऑफ कोर्स बुक बैंक का नाम होता है ना, जिस बैंक में आपका अकाउंट है. नहीं, नॉट अ प्रॉब्लम, एंट्री होती है और एंट्री होती है. अगर मान लीजिए आप कभी बैंक, इस बैंक से दूसरे बैंक में भी अगर एंट्री कर रहे हैं तो वो एंट्री तो होगी ना, बैंक टू बैंक, बैंक अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट. बैलेंस शीट के अंदर कॉलम नहीं होते कभी भी इन सब के. इन सब का अगर कभी आप एक्सप्लेनेशन दे भी रहे ना तो वो नोट्स टू बैलेंस शीट में आता है, नोट्स टू बैलेंस शीट में आता है.
लेट्स स्टार्ट यारों, प्रोड्यूसर कंपनी, ये पूरा पेन डाउन कर लिया आपने, क्या बात है। चलिए जस्ट मिनट यारों, चलिए व्हाट डू यू मीन बाय अ प्रोड्यूसर। चलिए सुनिए यारों, यारों यार यहां पे जनरली ऑलवेज अलाउड टू हैव अ ब्रेक बिटवीन टू चैप्टर्स सो दैट आप एक माइंडसेट से निकल के एक दूसरे माइंडसेट की तरफ जा सके। चलिए उसके लिए आई कॉल दैट आई हैव गिवन अ ब्रेक, ओके, आपको 2-3 मिनट का ब्रेक मिला था। चलिए प्रोड्यूसर, ब्रेक का मतलब आपके लिए होता है कि आप बाहर जाके खुली हवा में सांस ले सके ना, मैं समझ सकता हूँ आपकी बात, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं आप सबके बिहाफ पे बाहर जाकर आ चुका हूँ। यहां पर प्रोड्यूसर कंपनी यार नाम से क्या लगता है, प्रोड्यूसर्स की एक कंपनी होगी, मतलब बीकॉम में आ जाता और हमने कभी नहीं भी पढ़ा है तो शायद हम यही लिखते ना, प्रोड्यूसर्स की एक कंपनी होती। बिल्कुल सही है, प्रोड्यूसर कंपनी का कुछ कंसेप्ट ही ऐसा है। सब लोगों का फोकस यहां पे, अभी कुछ भी नहीं है बोर्ड पे, अभी सिर्फ मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं। प्रोड्यूसर कंपनी देखिए यार, हुआ क्या करता था, जो प्रोड्यूसर्स थे ना उनको हमेशा स्ट्रगल ही रहती थी। प्रोड्यूसर्स को इंडिया की एक बहुत, मतलब हम लोगों में कैसा है, हमारे यहाँ मेजर प्रोडक्शन किस चीज का है, मतलब मेजर लोग किस काम में रहते हैं, फार्मिंग में यार। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, फार्मिंग तो बहुत होती है लेकिन उसको उन फार्म से लेकर प्रॉपर जगह पर ले जाने की जो फैसिलिटीज है, कहीं ना कहीं हम वहां मात खा जाते हैं। अच्छा सा प्रोडक्शन होता है बट वो प्रोडक्शन को हम एक्चुअली यूज कर सकें उसके पहले वो प्रोडक्शन बहुत समय पे खराब हो जाता है। ये बहुत प्रॉब्लम है, इसलिए देयर वाज अ नीड टू स्ट्रक्चराइज ऑल द प्रोड्यूसर्स, के प्रोड्यूसर्स को भी हम समझाएं कि आप भी एक कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में काम कर सकते हैं जहां पे यू विल डू योर जॉब। आप जो प्रोड्यूसर्स है ना, आप सिर्फ अपना काम करेंगे अच्छे से, लेकिन देयर विल बी अ कंपनी फॉर्म जो आप सबके लिए अच्छे से मैनेजमेंट करेगी। आपका काम है मान लीजिए एक प्रोडक्शन, मान लीजिए आप बात करें, हम सिर्फ मिल्क की बात करते हैं, ठीक है। आप समझिए विलेजेस होते हैं, विलेजेस में आप देखेंगे जो लोग विलेजेस से हैं या फिर जो विलेजेस में रहे भी हैं, हर दूसरे घर में यू विल सी मिल्क का प्रोडक्शन रहता है, हर दूसरे घर में काउज रहती, बफेलोज रहते हैं और मिल्क का प्रोडक्शन रहता है। सिटीज में ऐसा देखा क्या आपने, पुणे की हम बात करें, पुणे में मैंने तो नहीं देखा, मतलब विलेजेस में आप देखिए, मतलब इतना ज्यादा वहां पे प्रोडक्शन हो रहा है कि वहां पे क्या भाई एकदम सब लोग धोनी है क्या, सारा दूध खत्म कर देते होंगे, फिर वहां पे जबरदस्ती आप दूसरी दूसरी चीजें बनाते हैं, खाते हैं, पीते हैं सब। मतलब कहने का मतलब है विलेजेस के अंदर सप्लाई इज ह्यूज, सिटी के अंदर डिमांड इज ह्यूज। विलेज के अंदर डिमांड उतनी नहीं है, सिटी के अंदर सप्लाई होता है, तभी तो पाउडर्ड मिल्क चल रहा है, इतना यूरिया वगैरह मिक्स करके इतना सारा आपके साथ गलत चीजें हो रही है आपको पता भी नहीं है, बिकॉज यहाँ पे उतना मिल्क का प्रोडक्शन नहीं है जितना आपको चाहिए, इसलिए कहीं नहीं। लेकिन आप कहेंगे तो सर विलेज से लेके क्यों नहीं आ जाते, अरे विलेज में एक नाम है रामू, रामू के घर पे 100 लीटर दूध आता है, 100 लीटर दूध बनता है, अरे यार वो 100 लीटर दूध यहाँ पर लेकर कैसे आए, 100 किलोमीटर का एरिया है, वो लाता है दूध खराब हो जाता है, अरे एक वैन आती है सर जिस वैन के अंदर वो ला सकता है और दूध खराब नहीं होगा, वो वैन आती है 25 लाख रुपए की, 25 लाख तो रामू 5 सालों में कमाएगा नहीं, 25 लाख रुपए रामू 5 सालों में नहीं कमाएगा, वो वैन खरीद लेगा क्या, नहीं। अरे लेकिन रामू जैसे 10 लोग, रामू श्यामू काकू पापू, ये सब लोग मिलकर शायद एक वैन खरीद सकते हैं। देखिए अगर वो सब मैन्युफैक्चरर्स विलेज के मिल जाएं, एक प्रोड्यूसर कंपनी बना लें, अब वो कंपनी उन सबका जो बनाया हुआ मिल्क है वो सब लेकर जा सकती है सिटी में, आराम से सेल कर सकती है, कहीं ना कहीं बेटर प्राइस मिलेगी, उनको भी बेटर क्वालिटी मिलेगी, तो इस तरह से हर एक प्रोड्यूसर का भी फायदा होता है और ऑफ कोर्स प्रोड्यूसर कंपनी का भी फायदा होता है। प्रोड्यूसर कंपनी इज अ कंपनी ऑफ प्रोड्यूसर्स, इज अ कंपनी ऑफ प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर कंपनी का हम टेक्निकल डेफिनेशन देखेंगे तो इतना सा है, प्रोड्यूसर कंपनी मींस व्हाट, ध्यान से यहां पे देयर इज अ सेक्शन 581, सेक्शन नंबर 581, इट डील्स अबाउट प्रोड्यूसर कंपनीज। इस सेक्शन में कुछ एक्टिविटीज मेंशन है जो आपको बोर्ड पे दिख रही है, प्रोडक्शन, हार्वेस्टिंग, प्रोक्योरमेंट, ग्रेडिंग, पूलिंग, हैंडलिंग, मार्केटिंग, सेलिंग, एक्सपोर्ट, प्रोसेसिंग, प्रिजर्विंग, ड्राइंग, डिस्टिलिंग, ब्रूइंग, विनिंग, कैनिंग, पैकेजिंग, ऐसी बहुत सारी है।
अब देखते रहेंगे देखते रहेंगे देखते रहेंगे, सर क्या है हमें याद रखनी है, याद करना इज इम्पॉसिबल, याद करना इज इम्पॉसिबल. इन सब चीजों के अंदर एक चीज है खास, ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर अबाउट प्राइमरी प्रोड्यूस, जो कि फार्मिंग होती है ना उनसे रिलेटेड प्रोड्यूस की बात हो रही, एकदम प्राइमरी प्रोड्यूस जो कि बेसिकली बनाया ही जाता है और उसके बाद में बेचा जाता है. मान लीजिए आई मैन्युफैक्चर फैंस, मैं क्या करता हूँ, ब्लेड्स खरीदता हूँ, मोटर खरीदता हूँ, उन सबको असेंबल करके फैन बेचता हूँ, क्या मैं प्राइमरी प्रोड्यूसर कहलाऊंगा? अरे यारो मैं इसे उगाता थोड़ी हूँ. जो प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं उनके लिए जो फैसिलिटी है वो है प्रोड्यूसर कंपनी. खैर आप लोगों को इतना सोचने की जरूरत नहीं है, आपके लिए प्रोड्यूसर कंपनी की डेफिनेशन क्या है देखिए, रुकिए आप देखिए नेक्स्ट पेज के लेफ्ट हैंड साइड पे, नेक्स्ट पेज के लेफ्ट हैंड साइड पे आपको इस पेज के लेफ्ट हैंड साइड पे कुछ बहुत सारी फिल इन द ब्लैंक्स जैसा कुछ दिख रहा होगा ना, वो आपको अभी नहीं भरना है, जब चैप्टर आएगा तब भरना है, सो दैट जब नेक्स्ट टाइम आप चैप्टर को रीड करेंगे ना तो टू बिगिन विथ ही आपको पूरा चैप्टर ही समझ में आ जाएगा, दैट इंक्लूड्स ऑलमोस्ट एवरीथिंग इन द चैप्टर, मतलब जो कोर चीजें होती है वो सब वहां पे इंक्लूड हो जाती है. चलिए यहां पर सब लोग, व्हाट इज अ प्रोड्यूसर कंपनी, कंपनीज ऑब्जेक्ट ऑफ एक्टिविटी, कंपनीज ऑब्जेक्ट इज स्पेसिफाइड इन सेक्शन 581B, मतलब कंपनी का जो ऑब्जेक्ट है ना वो 581B के अंदर स्पेसिफाइड है. 581B क्या, जो हमने पिछले पेज पे देखा वो देखा ना, हार्वेस्टिंग कल्टिंग वगैरह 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 वो सब है सेक्शन 581B के ऑब्जेक्ट्स. अगर आपकी कंपनी का ऑब्जेक्ट उनमें से कोई सा एक है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी कंपनी का ऑब्जेक्ट उनमें से कोई एक है, एक चीज, प्लस यू हैव बीन रजिस्टर्ड एज अ प्रोड्यूसर कंपनी, देन यू आर अ प्रोड्यूसर कंपनी. मान लीजिए मैं और आप हार्वेस्टिंग का काम करते हैं लेकिन हमने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे कुछ कहा नहीं है, हमने एज अ प्राइवेट कंपनी रजिस्टर करवा लिया, इट विल बी अ प्राइवेट कंपनी ओनली, इट विल बी अ रेगुलर कंपनी, इट विल नॉट बी अ प्रोड्यूसर कंपनी. इट विल बी अ प्रोड्यूसर कंपनी इफ एट ऑल दीज टू कंडीशन आर कंप्लाइड. वन, यू नीड टू डू द एक्टिविटी विच इज मेंशन इन 581B, प्राइमरी प्रोड्यूसर होना होगा आपको. सेकेंड थिंग, जब रजिस्ट्रेशन आप करवाने रहे हैं ना उस टाइम पे यू नीड टू मेंशन इट that we want to have a producer company. So, agar object specified in 581B, company's object has been specified in 581B, plus it has been registered as a producer company, it will amount to a producer company. ठीक है? उनमें से एक्टिविटी होनी चाहिए और रजिस्ट्रेशन टाइम पे आपको बोल देना है तो ही आप प्रोड्यूसर कंपनी कहलाएंगे. अब वापस जाते हैं पिछले पेज पे, उसके नीचे दिया था फॉर्मेशन एंड रजिस्ट्रेशन. कि सर हमें समझ गया कि हाँ एक प्राइमरी प्रोड्यूसर होगा, वो जिस कंपनी को रजिस्टर कराता है उसे कहते हैं प्रोड्यूसर कंपनी. सर मैं एक प्रोड्यूसर कंपनी बनाना चाहता हूं, जय जवान जय किसान, मैं चाहता हूं एक प्रोड्यूसर कंपनी बनाना. अब मैं कैसे बनाऊं, मैं चाहता हूं एक प्रोड्यूसर कंपनी बनाना मगर मैं कैसे बनाऊं, पहले मुझे आप लोग बताइए रेगुलर कंपनी के अंदर प्रोविजन क्या होते हैं. अगर आप कोई प्राइवेट कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम लोग कितने चाहिए, 1 पर्सन के लिए, और प्राइवेट के लिए, पब्लिक के लिए 7, वो क्या हो गए मिनिमम पीपल रिक्वायर्ड टू फॉर्म अ कंपनी. सेम प्रोविजन हम पढ़ रहे हैं प्रोड्यूसर कंपनी के लिए, कि प्रोड्यूसर कंपनी स्टार्ट करने के लिए मिनिमम कितने लोग चाहिए. ध्यान से क्या लिखा है इन्होंने, एनी 10 और मोर इंडिविजुअल्स बीइंग अ प्रोड्यूसर, मतलब अगर आप इंडिविजुअल्स हैं, इंडिविजुअल्स मतलब मेरे और आपके जैसे, अगर आप इंडिविजुअल्स हैं तो कम से कम 10 प्रोड्यूसर्स चाहिए टू स्टार्ट अ कंपनी, टू स्टार्ट अ प्रोड्यूसर कंपनी. सेकेंड, 2 or more प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन. सर प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन क्या होता है, प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन इज अ वाइडर टर्म. ये वो इंस्टीट्यूशन हो गए जो कि प्रोड्यूसर के ही बने हुए हैं, मतलब मान लीजिए 10 प्रोड्यूसर्स ने मिलकर पहले से एक प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन बनाया हुआ है, वो प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन कैन बी अ मेंबर ऑफ अ प्रोड्यूसर कंपनी. प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन मतलब कुछ प्रोड्यूसर्स जो साथ में मिलकर ऑलरेडी काम कर रहे हैं. अगर ऐसे 2 प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन मिलकर एक प्रोड्यूसर कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं तो भी वो कर सकते हैं, 2 प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन. सर ठीक है, एक बार बताइए, सबसे पहले आपने बोला अगर हमारे और आपके जैसे इंडिविजुअल स्टार्ट करना चाहते हैं तो चाहिए 10, और अगर प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन कर रहे हैं तो चाहिए 2. क्या सर कॉम्बिनेशन में कर सकते हैं क्या, मतलब कुछ इंडिविजुअल्स और कुछ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन, कर सकते हैं, बट अगर आप वैसा कॉम्बिनेशन कर रहे हैं यू नीड एटलीस्ट 10 or more मिक्स करके, इंडिविजुअल होंगे या प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन होंगे, बट 10 लोग तो चाहिए ही चाहिए. तो पॉइंट यहां पे क्या देखा, अगर स्टार्ट करना है जैसे कि पब्लिक प्राइवेट कंपनी बड़ा इजी था ना, 2, 3, 7, 1, ये सब यहां पर उतना ईजी नहीं है,
यहां पर किस तरह से दिया है, अगर इंडिविजुअल है तो 10, प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन है तो 2, कॉम्बिनेशन है तो 10. वेरी मच कंफर्टेबल. दैट इज इफ इट ऑल यू वांट टू रजिस्टर एज अ प्रोड्यूसर कंपनी. उसके आगे कुछ नहीं है, देखिए सुनिए. अगर कोई भी पर्सन चाहता है प्रोड्यूसर कंपनी में रजिस्ट्रेशन करना, तो उसको क्या करवाना है, उसको कुछ भी नहीं करना है, उसको उस पर्सन को यही पहले कंडीशन कंप्लाई करनी है, अगर इंडिविजुअल है तो 10, अगर इंस्टीट्यूशन है तो, और अगर कॉम्बिनेशन है तो, ये सब करके उसे एप्लीकेशन देनी है आरओसी के पास. आरओसी को एप्लीकेशन दे दी, उसके बाद में अगर आरओसी सेटिस्फाइड है तो उनको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देगा. बस इतना सा है, फॉर्मेशन का कुछ नहीं है. फॉर्मेशन में जो आपको याद रखना है वो सिर्फ ये 3 पॉइंट्स हैं, सिर्फ ये 3 पॉइंट्स आपको याद रखने हैं फॉर्मेशन के अंदर, कि 10 इंडिविजुअल और 2 प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन, या फिर कॉम्बिनेशन है तो भी 10 लोगों का. ये पढ़ रहे हैं हम प्रोड्यूसर कंपनी. प्रोड्यूसर कंपनी अगर फॉर्म करना है तो ये लोग चाहिए, ये लोग मिलकर एक प्रोड्यूसर कंपनी फॉर्म कर सकते हैं. वेरी इजी, वेरी क्लियर. हमने अभी तक सिर्फ पढ़ाई के कौन कौन लोग प्रोड्यूसर कंपनी फॉर्म कर सकते हैं. अब आप जो चीज पढ़ने वाले ना, बहुत ही बेहतरीन चीज प्रोड्यूसर कंपनी का हम पढ़ रहे हैं, मेंबरशिप एंड वोटिंग राइट्स. जनरली कंपनीज के अंदर हमने देखा है, बताइए, जनरली कंपनीज के अंदर हमने देखा है वोटिंग राइट्स किस तरह से होते हैं, किसके अकॉर्डिंग रहते हैं, शेयर होल्डर्स ना, शेयर होल्डिंग मतलब ये समझिए, जनरली पोल के ऊपर कोई वोटिंग कर रहा है तो जिसके पास जितने शेयर्स हैं वो उतने वोट कर सकता है. अरे यारो, यहां पे देयर इज अ ब्रिलियंट कंसेप्ट. द कंसेप्ट सेज दैट ईच मेंबर गेट्स अ, अरे यारो मेरी बात समझिए, अगर प्रोड्यूसर कंपनी अगर इतना सा कंसेप्ट होता तो मैंने आपको टाइप्स ऑफ कंपनी के साथ में नहीं पढ़ा दिया रहता. मैंने वहां पर इसलिए नहीं पढ़ाया है बिकॉज प्रोड्यूसर कंपनी इतना सा कंसेप्ट नहीं है, वो बाकी कंपनी से एकदम हटके है. अभी तक हमने क्या देखा, कंपनी स्टार्ट करने के लिए जो लोग चाहिए वो भी एकदम हटके थे. अब देख रहे हैं कंपनी के जो वोटिंग पावर्स है वो भी एकदम हटके हैं. मतलब एवरी ईच मेंबर गेट्स अ सिंगल वोट, मतलब कोई लेना देना नहीं कि किसके पास कितने शेयर्स हैं, डायरेक्टली एवरीवन गेट्स सिंगल वोट्स. क्या बात है, मतलब इतना ज्यादा इक्वालिटी, कोई भेदभाव नहीं, किसी के पास कितने भी शेयर्स हैं उसको वोट यहां पर एक ही मिलेगा. रुकिए, अब हम पूरा केस प्रॉपरली पढ़ते हैं. वोटिंग राइट्स ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी, फर्स्ट चीज पढ़ रहे हैं, इफ एट ऑल उस कंपनी के अंदर सिर्फ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस ही हैं, मतलब एक ऐसी प्रोड्यूसर कंपनी विच इज कंप्राइजिंग ओनली ऑफ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन, वहां पर कोई भी इंडिविजुअल मेंबर नहीं है. आप समझ रहे हैं, सिर्फ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन ही उसकी मेंबर है, वहां पर वोटिंग होती है एज पर प्रीवियस ईयर पार्टिसिपेशन इन द बिजनेस. सर ये क्या हो रहा है, कुछ समझ नहीं रहा, ध्यान से सुनेंगे आप लोग. देखिए यारों, प्रोड्यूसर कंपनी का पूरा बेस कैसा है, हम एग्जाम्पल के साथ ही चलेंगे. एग्जाम्पल कुछ इस तरह से चल रहा है कि हम लोग एक विलेज के रहने वाले हैं. हम सब लोग ये जो इस रूम में बैठे हैं, हम सब एक विलेज में रहते हैं. विलेज का नाम है धुलिया. हम सब लोग धुलिया के रहने वाले हैं, ठीक है. वहां पर क्या हो रहा है, धुलिया पता ना, धुलिया एग्जाम्पल इसलिए अच्छा है क्योंकि धुलिया मुझे लगता है हर स्टेट में धुलिया होता ही है. यारों यहाँ पे एक धुलिया है, आई एम फ्रॉम राजस्थान में भी एक धुलिया है, एज फार एज आई नो एमपी में भी एक धुलिया है, मतलब धुलिया हर जगह होता है शायद. और वो मूवी देखी थी ना, उसमें भी धुलिया था, एक मूवी थी बहुत ही गंदी, कटरीना कैफ की थी, अक्षय कुमार की थी, तीस मार खान में भी धुलिया था. छोड़िए, पढ़ाई करिए. क्या आप लोग इधर उधर की बातें करते हैं, पढ़ने आए आप लोग, इधर उधर मूवीज की बातें करते हैं. पिंक देखी नहीं देखी, चलिए यहां पर अभी क्या हो रहा है, हम लोग उस विलेज में रहने वाले हैं. उस विलेज के अंदर हम लोगों के यहां पर सबके घर पे बहुत ज्यादा मिल्क प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन है, बहुत ज्यादा सबके घरों में वो काम है. लेकिन वहां पे क्या इतनी डिमांड हो सकती है, नहीं. तो व्हाट वी आर प्लानिंग इज कि वहां से 100 किलोमीटर दूर एक सिटी है, हम लोग वहां पे ट्रांसफर करके बेचेंगे. तो इसके लिए वी फॉर्म अ प्रोड्यूसर कंपनी. एक प्रोड्यूसर कंपनी हमने फॉर्म कर ली, ठीक है. अगर ये प्रोड्यूसर कंपनी फॉर्म की है हम सब ने, क्या हम सब लोग पूरा कंपनी के रजिस्ट्रेशन ये सब काम करते बैठेंगे? अरे हम तो नॉर्मल प्रोड्यूसर्स हैं, हम लोग पता है क्या करेंगे, हम लोग सिर्फ डेली मॉर्निंग में जितना भी मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है हमारे काउ से, वो मिल्क हम लेंगे और उसको सीधा बस इन्हें दे देंगे. हम सिर्फ ये काम करेंगे. फिर वो लोग हर एक के घर से मिल्क कलेक्ट करेंगे और वो मिल्क ले जाकर
सिटी में सेल करेंगे। ये कौन लोग कर रहे हैं? इन्हें अपन ही अपॉइंट करेंगे, हम लोग मेंबर्स हैं कंपनी के। ये होंगे लाइक बोर्ड ऑफ, ये होंगे लाइक मैनेजर्स ऑफ द कंपनी, जो लोग एक्चुअली कंपनी को मैनेज करेंगे। यहां पर उन्हें कहा जाता है एग्जीक्यूटिव, चीफ एग्जीक्यूटिव। एक चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, वो ये पूरा काम करेगा मैनेज करने का। उसको क्या मिलेगा? उसको सैलरी मिलती है, उसको सैलरी मिलती है। वो हमारी तरह एक प्रोड्यूसर नहीं होता, वो हमारी तरह एक प्रोड्यूसर नहीं होता, वो एक एक्सपर्ट होता है इन सब मैनेजमेंट के काम में। उसको उसकी सैलरी मिलती है सब काम करने के लिए। चलिए ठीक है, वो हो गया कि वो पर्सन जाकर बेचेगा, वो पर्सन जाकर बेचेगा, बिल्कुल ठीक है। यहां पर इन चीजों की कुछ क्रूशियल चीजें समझिए। हम लोग कौन है? प्रोड्यूसर्स। हमें उनके टेक्निकलिटीज में इतना डिटेल लेना देना नहीं है। ये एक ऑल टुगेदर डिफरेंट कंसेप्ट चलता है। वो पर्सन सब कुछ लेकर चला गया, ध्यान से सुनेंगे पूरी कहानी। वो पर्सन सारा हमारे में प्रोड्यूस था। जब वो प्रोड्यूस कलेक्ट कर रहा था, डोंट यू फील उसने लिखा होगा हर एक जना कितना प्रोड्यूस दे रहा है? ऑफ कोर्स, मतलब मैं अगर 5 लीटर्स दे रहा हूं, आप अगर 500 लीटर्स दे रहे हो, तो आपको उसके अकॉर्डिंगली रिटर्न मिलना चाहिए ना। तो कहीं ना कहीं वो पेन डाउन करके जाएगा कि कौन कितना कितना प्रोड्यूस दे रहा है। ठीक है, वो मार्केट में जाकर सारे प्रोड्यूस को सेल कर देता है। उसके बाद क्या होता है समझिए, उसके बाद वो वापस आ रहा है। जो भी पैसा उसने कलेक्ट किया ना, वो सारा पैसा हमें नहीं बांटता, वो सारा पैसा हमें नहीं बांटता। अरे हमने आज ही तो सुबह एक चैप्टर पढ़ा था डिविडेंड। एक कंपनी रेगुलर कंपनी में भी जो टोटल प्रॉफिट होता है, वो टोटल प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा तो ऐसे डिविडेंड पे करते हैं और कुछ हिस्सा रिजर्व। यहां प्रोड्यूसर कंपनी में क्या होता है, जो टोटल पैसा आया है उसमें से कुछ अमाउंट को एज अ विथहेल्ड प्राइस, ध्यान से समझेंगे, एज अ विथहेल्ड प्राइस वो प्रोड्यूसर कंपनी अपने पास रखती है और बचा हुआ पैसा सबको दे देती है। ये जो सबको पैसा दिया ना, इसे कहा जाता है लिमिटेड रिटर्न, इसे कहा जाता है लिमिटेड रिटर्न, क्योंकि विथहेल्ड प्राइस अभी भी उनके पास है। अरे यारों, वो भी बाद में मिलेगा आप ही को, लेकिन एक बार के लिए थोड़ा प्राइस विथहेल्ड प्राइस के रूप में उन्होंने अपने पास रख लिया और बाकी एज अ लिमिटेड रिटर्न आपको दे दिया। इस तरह से प्रोड्यूसर कंपनी फंक्शन करती है। ये कहानी और आगे लेंगे जब जरूरत होगी, फिलहाल हम लोग देख रहे हैं वोटिंग राइट्स ऑफ, इस कहानी को हम एंड तक लेके चलेंगे चैप्टर में। वोटिंग राइट ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी, वोटिंग राइट किस प्रकार से होते हैं? अगर प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन है मेंबर्स सिर्फ, तो वोटिंग राइट होंगे एज पर पार्टिसिपेशन इन द बिजनेस। पार्टिसिपेशन का मतलब क्या हुआ? जैसे कि हम लोग प्रोड्यूसर्स थे, इस साल भर में देखेंगे किसने कितना मिल्क प्रोवाइड किया। पता चला मैंने प्रोवाइड किया है 1 लाख लीटर्स ऑफ मिल्क, आपने प्रोवाइड किया 2 लाख लीटर्स ऑफ मिल्क ओवर द एंटायर ईयर, आपने प्रोवाइड किया 2,50,000 लीटर्स ऑफ मिल्क, ये देखेंगे और उसके बेस पर उनको वोटिंग राइट्स मिलेंगे। अरे यारो, कहीं ना कहीं सही है ना, जो बड़ा प्रोड्यूसर है वो ज्यादा अपना कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहा है तो उसको वोटिंग पावर भी ज्यादा मिलेगी, उसको वोटिंग पावर भी ज्यादा मिलेगी। इसलिए इफ ऑल द मेंबर्स आर प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस, तो ये होता है एज पर देयर, पार्टिसिपेशन इन बिजनेस। अगर सिर्फ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन मेंबर है तो एज पर देयर पार्टिसिपेशन इन बिजनेस। एक डाउट आता है कि सर आपने कहा पार्टिसिपेशन इन बिजनेस के हिसाब से होगा, मान लीजिए फर्स्ट ईयर है तो। अब सर फर्स्ट ईयर है ना, फर्स्ट ईयर में तो पिछले साल का बिजनेस हुआ ही नहीं है, ईयर टू में तो पिछले साल के बिजनेस के हिसाब से हम देख लेंगे, उतने वोटिंग राइट दे देंगे, ईयर वन में क्या करें सर? देयर वाज अ प्रॉब्लम कि ईयर वन में क्या करें, तो उस केस में इक्वल नहीं दिया है और उन्होंने दिया है इन द फर्स्ट ईयर एज पर शेयर होल्डिंग। इस कंपनी में भी शेयर्स होते हैं लेकिन उनको बिल्कुल इंपॉर्टेंस ही नहीं दी जाती है, सारी इंपॉर्टेंस दी जाती है आपके कॉन्ट्रीब्यूशन पे, बिल्कुल ठीक है। पर यहां पर इन द फर्स्ट ईयर यू हैव नो ऑप्शन, hence you will follow shareholding pattern, जो generally हर company में रहता है ना, regular companies में first year में आप shareholding के basis पे ही देंगे voting rights। अभी एक एक करके समझिए, फिर हमारा खुद का chart बनाएंगे, you will understand very comfortably। उसके बाद में आ रहा है voting rights of producer company, where members are या तो only individuals या फिर combination, यहाँ पे कोई लेना नहीं देना नहीं, directly we will say single vote, वन मैन वन वोट स्टोरी ओवर, खत्म हो जाती बात वहीं पे, सिंगल वोट सिंगल वोट सिंगल वोट। अब देखिए सुनिए, ये तो हमने यहां पर देख लिया, अब हमें देखते हैं कि हम लोग समझे क्या है, सबका फोकस यहां पे, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं एकदम ध्यान से, हम लोग पढ़ रहे हैं ये
ये पढ़ रहे हैं हम लोग कि वोटिंग पावर कैसी होती है, ये देखिए चार्ट आप लोग बनाएंगे, ये आप लोग चार्ट बनाएंगे दिमाग में, आप लोग बताते रहिए मैं बना रहा हूँ। सबसे हम पढ़ रहे हैं वोटिंग पावर के बारे में, ठीक है। सब लोग यहां पर देखेंगे, सब लोग बोलेंगे। वोटिंग पावर में दो केसेस हैं। एक तो केस ये हो गया अगर ऑल द मेंबर्स आर इंस्टीट्यूशंस, प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस, सारे मेंबर्स प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस हैं। दूसरा केस क्या हो गया, या तो इंडिविजुअल्स हैं ऑल, या फिर कॉम्बिनेशन है। अगर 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 इंडिविजुअल्स हैं या कॉम्बिनेशन है, तो फिर सिंगल वोट वन मेंबर वन वोट स्टोरी ओवर। अगर मान लीजिए सारे प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन से, तो फिर पार्टिसिपेशन के बेस पे, बिल्कुल स्टोरी खत्म। याद रहेगा ना ये चीज, अगर मान लीजिए प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन है तो पार्टिसिपेशन के बेस पे, और मान लीजिए इंडिविजुअल या कॉम्बिनेशन है तो फिर सिंगल वोट, खत्म। और यहां पे बस इतना सा केस है, फर्स्ट ईयर में आप पार्टिसिपेशन के बेस पे कैसे करेंगे, तो आप जाएंगे इस पर शेयर होल्डिंग, बिल्कुल ठीक है। मेरे लाल, यस, ये वी आर, ये देखा हमने, ये हमने देखा है वोटिंग पावर, वोटिंग पावर, वोटिंग पावर, वोटिंग पावर। बुक में देखेंगे हमने अभी तक ये वोटिंग पावर देख लिया। अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट समझ रहे हैं जो यहां पे बुक में दिया है, बेनिफिट्स। रुकिए, ये चीज भी रेगुलर कंपनी से बहुत हटके, देखिए सुनिए, प्रोड्यूसर कंपनी एक ऐसा कंसेप्ट है जो फर्स्ट रीडिंग में दिल में नहीं उतरता, फर्स्ट रीडिंग में दिल में नहीं उतरता, हमारा दिल ही नहीं मानता है, बट इवेंचुअली व्हेन वी रीड इट ट्वाइस और थ्राइस ना, ये बहुत कंफर्टेबली दिल में उतर जाता है, क्योंकि प्रोविजन हमें याद हो जाते हैं। अभी तक आप रेगुलर कंपनी के प्रोविजन से कंफर्टेबल हैं। यहां पर देखिए, ये कौन है, दिस गाय इज अ मेंबर ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी। सब लोग एकदम ध्यान से, यहां से कंसेप्ट और क्लियर होगा प्रोड्यूसर कंपनी का। प्रोड्यूसर कंपनी का जो मेंबर होता है ना, वो क्या करता है प्रोड्यूसर कंपनी को, गुड्स या सर्विसेज देता है, बस। उसका काम कुछ भी नहीं है, उसका काम है सिर्फ गुड्स और सर्विसेज देना, दैट्स इट, वो और कुछ नहीं करता। उसको रिटर्न में क्या मिलता है, फर्स्ट पॉइंट, लिमिटेड रिटर्न। ये लिमिटेड रिटर्न क्या है, मैंने शायद आपको थोड़ी देर पहले बताया था, टोटल जो भी इनकम हुई उसमें से विथहेल्ड प्राइस हटा दी जाती है, और हर एक को एक लिमिटेड रिटर्न दिया जाता है, वो हर एक मेंबर को मिलता है। विथहेल्ड प्राइस उस समय तो कंपनी अपने पास रख लेगी, बट थोड़े समय बाद देती है, तो बाद में विथहेल्ड प्राइस भी मिलती है। और लास्ट कंसेप्ट है पैट्रोनेज बोनस। आप लोग मुझे पहले ये बताइए, व्हाट डू यू मीन बाय पैट्रोनेज, पैट्रोनेज का मतलब क्या होता है, पैट्रोनेज कहीं सुना होगा, पेट्रोलिंग सुना है हमने बस, पैट्रोनेज, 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 सब लोग ध्यान से यहां पे, पैट्रोनेज समवेयर लाइक कि आप कितने ज्यादा कंपनी के प्रति काम करने के लिए एकदम डेस्परेटली आप उसी कंपनी के, अरे आप लोग कहते हैं ना कभी, आज बहुत पेट्रियोटिक सी फीलिंग आ रही है, पैट्रोनेज, पैट्रोनेज, पैट्रोनेज उस कंपनी के लिए बात कर रहे हैं। पैट्रोनेज बोनस क्या होता है कि मान लीजिए उस कंपनी ने बहुत सारे प्रोड्यूसर का गुड्स लिया था, प्रोड्यूसर के गुड्स लिए, वो सब गुड्स लेकर मार्केट में बेच दिए थे, हर एक को प्रॉपर उनकी वैल्यू के हिसाब से रीपेमेंट भी कर दिया है। अभी भी प्रोड्यूसर कंपनी के पास कुछ पैसा बच गया, अभी भी प्रोड्यूसर कंपनी के पास कुछ पैसा बच गया, तो उस पैसे को क्या करता है, वो एज अ पैट्रोनेज बोनस कहके बांट देता है। ये डिवाइड होता है किस रेशियो में, पैट्रोनेज बोनस डिवाइड होना चाहिए आपके हिसाब से, पार्टिसिपेशन, एग्जैक्टली, जिस रेशियो में उन्होंने बिजनेस में पार्टिसिपेट किया था, मतलब उनका पैट्रोनेज उतना था ना बिजनेस के लिए, उस रेशियो में पैट्रोनेज बोनस दे दिया जाता है। ये तीन बार देखेंगे बोर्ड पे, ये तीन तरीके हैं जिन तरीके से जनरली मेंबर का बेनिफिट होता है, मेंबर को पे ऑफ किया जाता है। एक तो लिमिटेड रिटर्न, जैसे ही आपने प्रोडक्ट दिया वो बिका, आपको लिमिटेड रिटर्न मिल जाएगा। विथहेल्ड प्राइस थोड़े समय के लिए वो अपने पास रखते हैं, थोड़े टाइम वो आपको, थोड़े समय बाद वो आपको विथहेल्ड प्राइस भी दे देते हैं। लास्ट इज पैट्रोनेज बोनस, वो बाद में आपको पैट्रोनेज बोनस भी दे सकते हैं, भी दे सकते हैं। दिस इज द एंटायर कंसेप्ट ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी, बिल्कुल ठीक है। इसके बाद में हम और आगे डिटेल में जाते हैं, चलिए। उसके बाद में कंटेंट्स ऑफ मेमोरेंडम, यारों जो रेगुलर कंपनी के होते हैं वैसे ही इसकी मेमोरेंडम होते हैं। इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी, व्हाट डू यू मीन बाय कोऑपरेटिव सोसाइटी,
देखिए सुनिए, प्रोड्यूसर कंपनी को पहले आप स्टेप बाय स्टेप वन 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 करके सारे पॉइंट्स खत्म करिए, फिर ऐसे होल देखिएगा सब समझ रहा है कि नहीं, देयर आफ्टर यू विल रियलाइज कि आपको आता है या नहीं। फर्स्ट पॉइंट, इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी। इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी, व्हाट डू यू मीन बाय कोऑपरेटिव सोसाइटी? बिल्कुल सही, जैसे कि इनका कहना है, जैसे कि बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ बिजनेस होते हैं, प्रोप्राइटरशिप होता है, पार्टनरशिप होता है, वैसे एक फॉर्म ऑफ बिजनेस होता है कोऑपरेटिव सोसाइटी, जिसमें बहुत सारे लोग मिलकर कुछ काम करते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी। देखिए सुनिए कैसा हो रहा है, कोऑपरेटिव सोसाइटी भी चलता है लेकिन प्रोड्यूसर कंपनी समवेयर अ बेटर फॉर्म ऑफ वर्किंग, प्रोड्यूसर कंपनी समवेयर अ बेटर फॉर्म ऑफ वर्किंग। अरे लेकिन कैसा था कि प्रोड्यूसर कंपनी का जो कंसेप्ट है ना वो बहुत पुराना नहीं है, इस वजह से पहले लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी में काम किया करते थे। तो अब लॉ ने एक ऑप्शन दिया है दैट पीपल पीपल हु आर राइट नाउ वर्किंग एज इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी, दे कैन कन्वर्ट देमसेल्व्स इनटू प्रोड्यूसर कंपनी, दे कैन कन्वर्ट देमसेल्व्स इनटू प्रोड्यूसर कंपनी। बस इतनी सी चीज है, नेक्स्ट पेज पे देखेंगे क्लियर हो जाएगा। इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी, एन इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ प्रोड्यूसर कंपनी, उसके लिए कंप्लायंस क्या है देखेंगे यहां पे सब लोग। यहां पे इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को क्या करना होगा, उसको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना होगा। और यहां पे हमारे लिए स्पेशल रेजोल्यूशन का मतलब जनरली क्या होता है, जिन लोगों ने वोट किया है इन फेवर दे मस्ट बी थ्री टाइम्स ऑफ वोट्स अगेंस्ट, मतलब 3/4। यहां पर इसका मतलब क्या है, प्रोड्यूसर कंपनी में यहां पर कहना है उनको 2/3 की मेजोरिटी से वोट चाहिए, उसे वो स्पेशल रेजोल्यूशन कह रहा है। 2/3 की मेजोरिटी से आपको वोट करना है, मतलब इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को क्या करना है, अपने सारे मेंबर्स को बुलाना है और पूछना है क्या हम कन्वर्ट कर लें प्रोड्यूसर कंपनी में, और अगर 2/3 लोग अग्री हो जाते हैं देन यू कैन कन्वर्ट। तो हो गया 2/3 का ये फर्स्ट। सेकंड, डिटेल्स ऑफ डायरेक्टर एंड चीफ एग्जीक्यूटिव, कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर भी चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, आपको अपनी डिटेल्स देनी है पूरे डायरेक्टर्स और चीफ एग्जीक्यूटिव की। नेक्स्ट, लिस्ट ऑफ मेंबर्स, आपको अपने एग्जिस्टिंग जो भी मेंबर्स हैं उन सबकी लिस्ट देनी है। स्टेटमेंट दैट सोसाइटी ऑब्जेक्ट इज स्पेसिफाइड अंडर 5(b), ये क्या है ध्यान से, इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी में तो बहुत कोऑपरेटिव सोसाइटीज होगी जो काम कर रही होगी, बिल्कुल ठीक है, हम सबको ऑप्शन नहीं दे रहे हैं, हम उन सारी कंपनीज को ऑप्शन नहीं दे रहे हैं, हम सिर्फ उन कंपनीज को उन कोऑपरेटिव सोसाइटीज को ऑप्शन दे रहे हैं जो कि एकदम प्राइमरी प्रोड्यूस का काम कर रही है, जो लोग प्रोड्यूसर्स हैं। हेंस कोऑपरेटिव सोसाइटी का एक्टिविटी मस्ट बी स्पेसिफाइड इन 581B इफ इट ऑल दे वांट टू कन्वर्ट देमसेल्व्स इनटू अ प्रोड्यूसर कंपनी, होना ही चाहिए, पाइजे मंजे पाइजे, इनके पास ये जो एक्टिविटी है वो यहां पे कवर होना ही चाहिए। लास्ट इज डिक्लेरेशन बाय टू डायरेक्टर्स, दो डायरेक्टर्स बस ये डिक्लेरेशन देते हैं कि जो भी हमने ये सब मेंशन किया है, डिटेल्स क्या, लिस्ट ऑफ मेंबर डिटेल्स, ये सब कुछ एकदम सही है, डिटेल्स आर ऑल करेक्ट, डायरेक्टर्स डिक्लेरेशन देते हैं कि जो भी डिटेल्स दी है वो सब करेक्ट है, बस इतना सा। तो यहां पर देखिए, कोई भी इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी चाहेगी तो वो प्रोड्यूसर कंपनी में अपने आप को कन्वर्ट करा सकती है बाय गिविंग ऑल ऑफ दीज थिंग्स टू द रजिस्ट्रार एंड यारो, इफ एट ऑल द रजिस्ट्रार इज सेटिस्फाइड तो वो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू कर देता है टू द इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी और उसके बाद में वो बन जाती है एक प्रोड्यूसर कंपनी, उसका तो बन जाती है एक प्रोड्यूसर कंपनी। दैट इज हाउ इट इज, इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को एक ऑप्शन दिया गया है कि वो कन्वर्ट करा सकती है खुद को इनटू अ प्रोड्यूसर कंपनी, उसके प्रोविजन हमने अभी देखे। चलिए अब ये जो बात कर रहे हैं ना, ये बहुत इजी है, ये कुछ भी नहीं, ये कह रहे हैं कि अगर कभी भी एक इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी कन्वर्ट हो रही है एक प्रोड्यूसर कंपनी में तो क्या होगा, ये आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, क्या होगा सुनिए, ऑल द प्रॉपर्टी असेट मूवेबल इमूवेबल राइट डेट्स लायबिलिटीज, जो भी राइट्स होंगे ऑफ द इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी वो ट्रांसफर हो जाएंगे किसके पास, प्रोड्यूसर कंपनी, डन। ऑल द सम ऑफ मनी ड्यू, जो भी पैसे का लेना देना बाकी था ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी वो किसको मिल जाएगा, प्रोड्यूसर कंपनी। जो भी उनकी फाइनेंशियल टेक्निकल असिस्टेंस जिनको भी कहीं से मिल रही थी वो मिलेगी प्रोड्यूसर कंपनी को। लास्ट, कोई भी पेंडिंग सूट आर्बिट्रेशन अपील, कोई भी लीगल प्रोसीडिंग चल रही थी कोऑपरेटिव सोसाइटी के नाम पे तो वो कंटिन्यू हो जाएगी
प्रोड्यूसर कंपनी के नाम पे। तो ये कुछ भी नहीं है, ये इतना सा है कि अभी तक जो जो चीजें जिस कंडीशन में कोऑपरेटिव सोसाइटी बिजनेस कर रही थी वो सारे सरकमस्टेंसेस दे दिए जाएंगे उस प्रोड्यूसर कंपनी को। तो नथिंग टू स्टडी हियर। इसके बाद में नेक्स्ट है ऑफिसर्स एंड अदर एम्प्लॉइज ऑफ इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी। ये कहना चाहते हैं कि जो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के एम्प्लॉइज थे ना वही लोग वैसे ही एम्प्लॉइज बन जाएंगे अब प्रोड्यूसर कंपनी के। जो कोऑपरेटिव सोसाइटी में काम कर रहे थे वो सोसाइटी कन्वर्ट होगी प्रोड्यूसर कंपनी में, तो वो लोग भी प्रोड्यूसर कंपनी के एम्प्लॉइज हो जाएंगे। एक प्रॉब्लम आती है उसमें, देखिए वो चीज हमने अभी तक पढ़ी नहीं है, मैं आपको अभी से बताता हूँ, ध्यान से सब लोग यहाँ पे देखेंगे। आप मुझे पहले बताइए एक कंपनी के अंदर मिनिमम डायरेक्टर्स कितने होते हैं? वन पर्सन कंपनी में, प्राइवेट में, पब्लिक में? बिल्कुल ठीक है, एक प्रोड्यूसर कंपनी के अंदर मिनिमम डायरेक्टर्स होने चाहिए 5। मिनिमम 5, पाइजे मंजे पाइजे, 5 के बिना स्टार्ट हो ही नहीं सकता। आप मुझे बताइए रेगुलर कंपनी में 15 डायरेक्टर मैक्सिमम डायरेक्टर्स कितने हो सकते हैं? 15। यहां पर भी लिमिट 15 की है, बट एक डिफरेंस है, आपने कंपनी के अंदर जब 15 पढ़ा था ना तब आप 15 को सीरियसली नहीं ले रहे थे, आपने कहा था, क्या कहा आपने मुझे, 15 से ज्यादा भी करने हैं तो फिर। यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, यहां पर डायरेक्टली लिमिट दी गई है 5 to 15। तो एक प्रोड्यूसर कंपनी के अंदर मिनिमम 5 डायरेक्टर्स एंड मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स, स्टोरी खत्म। यहां पे क्या दिया है कि जो भी डायरेक्टर्स, अगर मान लीजिए कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर अभी 15 से ज्यादा डायरेक्टर्स हैं तो उनको एक साल का समय दिया गया है जिसके अंदर वो डायरेक्टर्स को 15 के अंदर ला सकते हैं। उसके बाद में जो भी और ऑफिसर एम्प्लॉय है वो मान लिया जाएगा कि अब वो सेम रेम्यूनरेशन पे सेम टर्म्स पे काम करेगा अंडर द प्रोड्यूसर कंपनी। अगर मान लीजिए कोई छोड़ना चाहता है तो उसे एक्सप्रेसली बोलना है कि कोई कन्वर्ट करते टाइम बोल रहा है तो उसको मान लिया जाएगा कि उसने रेजिग्नेशन दे दिया, उसने बोला था कि अगर आप कन्वर्ट करोगे तो वो छोड़ देगा, तो कन्वर्ट करते ही उसका डीम्ड रेजिग्नेशन मान लिया जाएगा। उसके बाद में जो भी है सारे, उनको एक्स्ट्रा कोई कंपनसेशन नहीं मिलेगा। मतलब क्या, कभी कभी आपने पढ़ा होगा अगर किसी कंपनी में से आप किसी इंप्लॉय को निकाल रहे हैं, अगर किसी कंपनी से आप किसी इंप्लॉय को निकाल रहे हैं तो उसे रेम्यूनरेशन देना होता है। ऐसा कोई रेम्यूनरेशन यहाँ पे नहीं किया जाएगा, क्योंकि ऑफ कोर्स ना आप कोऑपरेटिव सोसाइटी से निकाल रहे हैं बट आप प्रोड्यूसर कंपनी में साथ ही साथ में रेम्यूनरेशन दे ही रहे ना, तो कोई भी उनको कंपनसेशन देने की जरूरत नहीं है। तो इतना सा है कि सेम बेनिफिट्स, सेम लेवल, सेम रेम्यूनरेशन, सेम टर्म्स पे उनको यहां से लेकर यहां पर एम्प्लॉयमेंट दे दिया जाएगा। ये दोनों पॉइंट्स में आपने कोई खास चीज नहीं पढ़ी, और जो ये आपने 515 की लिमिट पढ़ी ना वो हमने इस पैराग्राफ से पढ़ी, इसके बाद में आप देख रहे हैं अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स। देखो सुनो, इसका भी एक कीवर्ड है, इसका भी एक की चीज है। पहले तो मैं आपको प्रोविजन क्या कहता है वो बताता हूं। प्रोड्यूसर कंपनी के अंदर प्रोविजन ये कहता है कि फर्स्ट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय सब्सक्राइबर्स ऑफ MOA AOA। वापस एक बार, फर्स्ट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय सब्सक्राइबर ऑफ MOA AOA, सबसीक्वेंट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय मेंबर्स। यारो यू नो व्हाट, एक बात बताइए, सब्सक्राइबर टू MOA होते कौन है? फर्स्ट मेंबर्स। तो कहीं ना कहीं लॉ पता है क्या है, फर्स्ट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय फर्स्ट मेंबर्स, सबसीक्वेंट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय सबसीक्वेंट मेंबर्स। वेरी इजी, वेरी क्लियर। उन्होंने इतना घुमा फिरा के वही लिखा है दैट फर्स्ट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय, वहां पे आप लोग फर्स्ट मेंबर्स मत लिखिएगा एग्जाम में, फर्स्ट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय सब्सक्राइबर्स ऑफ द MOA। हमें तो पता है कि वो फर्स्ट मेंबर्स होते हैं, ये उन्होंने यहां पर लिखा है। उसके बाद में एक चीज लिखी कि एक डायरेक्टर का टर्म कितना हो सकता है। आप मुझे बताइए रेगुलरली डायरेक्टर का टर्म कितना होता है? 5 years। उसके बाद वो रीअपॉइंट हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है। वही चीज यहां पे भी लिखी है कि 5 years का टर्म होगा, सब्जेक्ट टू ही कैन ऑलवेज बी रीअपॉइंटेड। सेम चीजें हैं सेम कंपनीज के लिए, तो हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में आपको दिखेगा वेकेशन ऑफ ऑफिस बाय डायरेक्टर। एक बार इस पे नजर घुमाइए आप लोग, नजर घुमाइए आप लोग आराम से, मैं रुका हूं, आराम से नजर घुमा लीजिए पूरे पर। सर ये तो पता है, इन्होंने ऑलमोस्ट पूरा कॉपी पेस्ट किया है। सर ये तो हम भी करते हैं, हमें पता है,
और हम जब कॉपी पेस्ट करते हैं ना सर, तो हम थोड़ी चीजें चेंज कर देते हैं ताकि पता ना चले कि हमने कॉपी पेस्ट किया है। इन दोनों के अलावा क्या चेंज है? एवरीथिंग इज लाइक द सेम। देखिए सुनिए, जो चीजें प्रोड्यूसर कंपनी और रेगुलर कंपनी में सेम है, वो चीज तो हमें टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। वी नीड टू फोकस अपॉन दोस पॉइंट्स जो कि अलग है। मैं बताऊंगा, व्हाइल आई वाज राइटिंग माय सीए फाइनल अटेम्प्ट, सीए फाइनल के एग्जाम में प्रोड्यूसर कंपनी का क्वेश्चन आया था, और उसमें जो पूछा गया था दैट वाज कोरम। विल बी डिस्कसिंग कोरम अभी। कोरम पूछा गया था बिकॉज कोरम ऑफ अ प्रोड्यूसर कंपनी एंड कोरम ऑफ अ रेगुलर कंपनी इज एंटायरली डिफरेंट। तो जनरली आपने देखा होगा, जब आपने प्रोड्यूसर कंपनी का पेज वन देखा, उसके लेफ्ट साइड आपको कुछ चीजें दिखी ना, दोज आर द कोर थिंग्स ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी। हम जब चैप्टर पढ़ेंगे तब कहता है बहुत सारी चीजें सेम है अलग है, वहां पे हमने सारी चीजों की समरी करने की कोशिश की जो कोर कंसेप्ट है उनकी। बाकी पॉइंट्स हम चैप्टर भी पढ़ेंगे, बट इवेंचुअली नेक्स्ट टाइम व्हेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट द चैप्टर ना, पहला पेज जो आपके सामने आएगा वो होगा वो वाला पेज जहां पे आप फटाफट क्रॉस चेक करेंगे, ये सब आता है, आता है, आता है, फिर तो चैप्टर बड़ा स्मूथली फ्लो होगा। चलिए यहां पर क्या लिखा है, वेकेशन ऑफ ऑफिस। आप मुझे पहले बताएंगे कि रेगुलर कंपनी के अंदर ये सेक्शन नंबर कौन सा होता है? 167, 164 इज डिस्क्वालिफिकेशन एंड 167 इज वेकेशन। वेकेशन का मतलब होता है व्हाइल अ पर्सन इज अ डायरेक्टर ऑफ द कंपनी, अगर उसने इनमें से किसी भी चीज को डिस्क्वालिफिकेशन को टच कर लिया, ही विल बी वेकेटेड। तो ये कहना चाह रहे हैं कि अगर इनमें से किसी को भी टच किया तो दैट पर्सन विल बी वेकेटेड फ्रॉम द डायरेक्टरशिप ऑफ दैट प्रोड्यूसर कंपनी। ये सब आपके पढ़े हुए पॉइंट्स है ना। चलिए बस इसे हाईलाइट कर दीजिए और इसे हाईलाइट कर दीजिए, बाकी आपका एकदम वर्ड टू वर्ड सेम पॉइंट्स है जो आपने पढ़े हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट भी बड़ा ही कैजुअल पॉइंट है। पॉइंट का नाम है मैटर्स टू बी ट्रांजैक्टेड एट द जनरल मीटिंग, कि कौन कौन से मैटर्स हैं जो उनको उनकी जनरल मीटिंग पे ही ट्रांजैक्ट करने हैं। अप्रूवल ऑफ बजट, अप्रूवल ऑफ पेट्रोनेज बोनस, इश्यू ऑफ बोनस शेयर्स। अरे आप याद करिए, हम हमारे अंदर क्या बात करते करते, हमारे अंदर होता है अप्रूवल ऑफ डिविडेंड वगैरह, हम अप्रूवल ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, यहाँ पर होता है बजट, अडॉप्शन ऑफ एनुअल अकाउंट्स, पेट्रोनेज बोनस, बोनस शेयर्स, डिक्लेरेशन ऑफ लिमिटेड रिटर्न एंड डिसीजन ऑन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पेट्रोनेज, स्पेसिफाई द कंडीशन एंड लिमिटेशन ऑफ लोन दैट मे बी गिवन बाय बोर्ड टू द डायरेक्टर्स, अप्रूवल ऑफ ट्रांजैक्शन ऑफ नेचर टू बी रिजर्व्ड इन आर्टिकल्स। कुछ भी नहीं है, जस्ट अ फ्यू पॉइंट्स which you need to discuss on your annual general meeting only. You can discuss these points at your annual general meeting only. चलिए अब एकदम रिलैक्स हुए, जो हमने अभी तक पढ़ा वो ऑफ कोर्स हमने सिर्फ ब्रश अप किया और देखा है। अब वापस मुझे आपका फोकस 100% चाहिएगा। सब लोग आराम से सेटल डाउन। अब हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करेंगे। अब हम आ रहे हैं प्रोड्यूसर कंपनी के अंदर, हम पढ़ेंगे बोर्ड मीटिंग, एनुअल जनरल मीटिंग, एक्स्ट्रॉर्डिनरी जनरल मीटिंग। एकदम अच्छे से फोकस चाहिए, अभी तक ठीक है, कोई बात नहीं, अभी तक भी हमने अच्छे से ही पढ़ा है, इस पे हमें एक्स्ट्रा फोकस देना है। सबसे पहले चीज आ रही है बोर्ड मीटिंग, बोर्ड मीटिंग, बोर्ड मीटिंग। मुझे आप लोग पहले ये बताइए, पहले आप लोग मुझे ये बताएंगे रेगुलर कंपनी में बोर्ड मीटिंग का प्रोविजन क्या है, फ्रीक्वेंसी कितनी होनी चाहिए? 4 in a year, और मैक्सिमम गैप कितना हो सकता है? 120 days। चलिए यहां पर देखते हैं, The board meeting of a producer company shall be held at least once in 3 months. At least 4 such meetings shall be held in. Sir, ये तो same है sir, क्या आप कुछ भी बोलते रहते हो? ये तो same है ना? वहाँ पे आपने पढ़ा था once in every quarter, वही हुआ ना once in every 3 months? बिल्कुल सही है, same. उसके बाद में मुझे एक बात बताइए, आपने regular company के अंदर कितने दिन का notice देना होता है board meeting के लिए? 7 days notice. सर ये भी सेम है क्या सर? अब आप ध्यान रखिए, ये दोनों चीज तो सेम निकल गई, डज नॉट मीन तीसरी चीज सेम होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कोरम तीनों चीजों के लिए, कोरम तीनों चीजों के लिए, मतलब बोर्ड मीटिंग, जनरल मीटिंग, एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग में वो कोरम नहीं होता, बट उसे भी कोरम कह देंगे, कितने लोग रिक्विजिशन दे सकते हैं। तीनों के अंदर ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका कोरम इज 1/3 ऑफ द टोटल स्ट्रेंथ, 1/3 और मिनिमम 3। एक्चुअली पता है क्यों मिनिमम 3 हमने कहीं पढ़ा ही नहीं है, हमेशा हम क्या पढ़ते हैं मिनिमम 2, पहली बार हम देख रहे हैं मिनिमम 3। एकदम ध्यान से, 1/3 और 3,
हायर और लोअर? ऑफ कोर्स हायर ना, वन थर्ड और थ्री हायर ऑफ द टू, क्योंकि वन थर्ड बोर्ड में आने चाहिए लेकिन एटलीस्ट तीन तो आने ही चाहिए। चलिए सब लोगों का फोकस यहां पे, यहां पे देखेंगे हम लोग सबका फोकस यहां पे। ये कहना चाह रहे हैं कि आपके बोर्ड के अंदर वन थर्ड ऑफ टोटल स्ट्रेंथ आना ही चाहिए। वन थर्ड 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 याद रख लीजिए, वन थर्ड आई एम टेलिंग यू आने वाला है। तो कोरम ऑफ बोर्ड मीटिंग सबसे पहली चीज है जो कि आ सकता है, बिल्कुल ठीक है, कोरम याद रहेगा वन थर्ड। चलिए ये बोर्ड मीटिंग हुआ, उसके बाद आता है सेक्रेटरी ऑफ अ प्रोड्यूसर कंपनी। ये हमने एक बार बताइए कंपनी सेक्रेटरी किस कंपनी के ऊपर कंपलसरी होता है? लिस्टेड कंपनी, ठीक है। कंपनी सेक्रेटरी पेड अप कैपिटल की लिमिट है एक कंपनी सेक्रेटरी के लिए 5 crores। एवरी कंपनी हुज पेड अप कैपिटल इज 5 crores और मोर उसको एक सीएस अपॉइंट करना कंपलसरी है। यहां पर देखिए क्या लिखा है, सेम चीज लिखी है क्या? नहीं यारो, यहां पे पेड अप कैपिटल नहीं लिखा है, यहां पे टर्नओवर लिखा है। यहां पे लिखा है अगर जिस भी प्रोड्यूसर कंपनी का टर्नओवर 5 crore से ज्यादा हो गया पिछले 3 साल में, उसे सीएस अपॉइंट करना कंपलसरी हो जाएगा। बस इतना सा, सीएस अपॉइंट करना कंपलसरी हो जाएगा। वेरी मच ओकेश पॉइंट। अब आ रहे हैं हम ए जी एम पे, सबका फोकस यहां पे। एक एक करके पॉइंट देखेंगे। सबसे पहली चीज, एक बार बताइए, मुझे आप बताइए रेगुलर कंपनी के अंदर आपको अपनी पहली जनरल मीटिंग कब तक करनी होती है? Within 9 months from the end of your financial year, यारों, मान लीजिए आपने business start किया है 1st August को, तो आपका 1st August का पूरा financial year कब खत्म होगा? 1st August 2015 को business start किया, financial year कब खत्म होगा? 31st March 2000, उससे 9 months, इतना time दिया है आपको first general meeting के लिए, मतलब कितने महीने हो गए? तो आपको इतना time दिया है first meeting held करने के लिए। लेकिन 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 प्रोड्यूसर कंपनी के केस में उसे कह दिया गया है उन्हें एक मीटिंग करनी होगी विदिन फ्रॉम द डेट ऑफ इट्स, विदिन 90 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ इट्स इनकॉर्पोरेशन। इनकॉर्पोरेशन से ही 90 दिन के अंदर उनको एक मीटिंग करनी होगी। चलिए उसके बाद सेकेंड पॉइंट आपको बड़ा फेमिलियर सा लगेगा, है ना, नॉट मोर देन 15 months गैप। ये तो मैं पहले से बता था, तो ये चीज सेम है। मतलब सुनिए ध्यान से, फर्स्ट मीटिंग कब होगी इसके प्रोविजन अलग अलग हैं, लेकिन सबसीक्वेंट मीटिंग के प्रोविजन ऑलमोस्ट सेम है। 15 मंथ्स का गैप नहीं रहना चाहिए। एक्सटेंशन कितने मंथ्स का अलाउड है? 3 months का एक्सटेंशन। अरे ये तो सेम है ना, बिल्कुल सेम है। जो अलग चीज देखी वो देखिए हमने पॉइंट नंबर 1 में, ठीक है। उसके बाद में रहा है थर्ड पॉइंट के अंदर कि आपको नोटिस देना है, और नोटिस के अंदर आपको जो जो डिटेल्स देनी है वो चीजें मेंशन की हुई है। ओके, फोर्थ पॉइंट रीड करिए एक बार, फोर्थ पॉइंट रीड करिए एक बार। सेम है ना, अरे मतलब यही तो कह रहे, कहां होना चाहिए? वो होना चाहिए एट योर रजिस्टर्ड प्लेस और एनी अदर सिटी और टाउन इन विच योर रजिस्टर्ड ऑफिस इज देयर। टाइम प्लेस वगैरह सब कुछ सेम है, फोर्थ पॉइंट भी एकदम सेम। फिफ्थ पॉइंट देखिए, अगेन एज आई से द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, कह दिया वन फोर्थ। मतलब क्या कह रहे हैं? आपको चाहिए 1/4 लोग आपकी एनुअल जनरल मीटिंग में, 1/4। अरे यारो, आप लोग सोच भी नहीं पा रहे इन्होंने कितना बड़ा प्रोविजन कह दिया। आप मुझे पहले बताइए, आपने जो अभी तक पढ़ा है पब्लिक कंपनी के केस में क्या पढ़ा था कि एनुअल जनरल मीटिंग में कोरम कितना होना चाहिए? ये डिपेंड करता है आपके नंबर ऑफ मेंबर्स पे। आपके मेंबर्स 1000, 2000, 5000, उसके हिसाब से कोरम डिसाइड किया था। कोरम ज्यादा से ज्यादा भी कितना था? 30 था कोरम। अरे ये समझिए, आपके अगर लाखों मेंबर भी हैं तो कोरम कितना रखा था? 30। यहां पे क्या कह दिया कोरम? 1/4। लेकिन इट मेक सेंस, पता है इट मेक सेंस। व्हाई डज इट मेक सेंस? वहां पे मेंबर कोई रैंडम लोग भी बन जाते थे, यहां
यहाँ पे मेंबर कौन बन रहे हैं? ओनली प्रोड्यूसर्स हु आर गिविंग देयर प्रोड्यूस, तो वो लोग तो वैसे ही मीटिंग में आने में इंटरेस्टेड होंगे ना, इस वजह से इनका कोरम 1/4 है। याद रखने के लिए ध्यान रखेंगे, बोर्ड मीटिंग के केस में कोरम है 1/3, यहां पे कोरम है 1/4, गलती नहीं करेंगे, बिल्कुल ठीक है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट, ये इतना सा कहना, जब भी एजीएम होती है उसकी 60 डेज के अंदर आपको सबमिट करना होता है डायरेक्टर्स वगैरह रिपोर्ट के साथ में सारी डिटेल्स टू द रजिस्ट्रार, ठीक है, नॉर्मल पॉइंट है, रेगुलर कंपनी में भी रहता है। सेवेंथ पॉइंट अगेन इंपॉर्टेंट, ये हेडिंग है एक्स्ट्रॉर्डिनरी जनरल मीटिंग के बारे में। सेवेंथ पॉइंट क्या लिखा है देखिए एक बार, क्या लिखा है, अगर आपकी कंपनी के 1/3 मेंबर्स कहेंगे तो आपको ईजीएम करना होगा। देखिए सुनिए, स्ट्रिक्टली ये कोरम नहीं है, बट इट इज लाइक कोरम ओनली ना, कि 1/3 लोग होंगे तो ही ईजीएम होगा। तो याद रखने के लिए, सिर्फ याद रखने के लिए समझिए कि हम जब पढ़ते हैं कोरम ऑफ अ बोर्ड मीटिंग कितना है 1/3, कोरम ऑफ अ जनरल मीटिंग, कोरम ऑफ अ एक्स्ट्रॉर्डिनरी जनरल मीटिंग 1/3, इसको कोरम नहीं बोलेंगे, रिक्विजिशन के लिए रिक्वायरमेंट है, बट याद करने के लिए समझिए 1/3 1/3 है, लेकिन एजीएम के लिए 1/4 है, और बोर्ड मीटिंग के अंदर मिनिमम 3 का कांसेप्ट भी है। चलिए ये हमने देखा ऑल अबाउट एनुअल जनरल मीटिंग। अभी सबसे पहले आप लोग यहां पे देखेंगे और मुझे एजीएम के बारे में आपको क्या-क्या समझ में आया, सबसे पहले मुझे बताइए पहली एजीएम कब करनी होती है, इनकॉर्पोरेशन होते ही 90 डेज के अंदर पहली एजीएम करनी है, ठीक है। उसके बाद हम थोड़े से आगे बढ़े, टाइम एंड प्लेस सेम था, और हमने दूसरी चीजें देखी मोस्टली सेम थी। हम लोग आए कोरम पे, कोरम रेगुलर कंपनी के अंदर तो 15-30 ऐसा कुछ कोरम था, और यहाँ पे कितना था 1/4 ऑफ टोटल मेंबर्स। और लास्टली हमने देखा ईजीएम के लिए रिक्विजिशन के लिए कितने लोग चाहिए, वहां पे कितने थे रेगुलर कंपनीज में 1/10, और यहां पर आ गए 1/3, 1/3 इज टू बिग अमाउंट यार, 100 में से 1/3 कितना सारा होता है, 1/10 तो 1/10 ही होते हैं, इसलिए समझिए यहाँ पे वो सारे लिमिट्स बहुत ज्यादा हैं। इसके बाद में आता है शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल में कुछ भी नहीं लिखा, इन्होंने कहा है कि एक जो प्रोड्यूसर भी कंपनी भी होती है उसके अंदर शेयर कैपिटल होता है। सेकेंड पॉइंट देखिए आप, यहां पे एक वर्ड मिलेगा आपको नया, एक्टिव मेंबर्स। कैसा होता है यार, समझिए मेरी बात, एक प्रोड्यूसर कंपनी है उसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं, लेकिन कुछ लोग उनमें से बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन देते हैं, और कुछ लोग एकदम छोटे मोटे कंट्रीब्यूशन देते हैं। प्रोड्यूसर कंपनी हैज अ राइट कि वो अपने कुछ मेंबर्स को डेजिग्नेट कर देगी एज एक्टिव मेंबर्स, और उनको कुछ एक्स्ट्रा राइट्स देगी। आपके कोर्स के लिए इतना सा पढ़ना है कि वो कुछ मेंबर्स को एक्टिव मेंबर कह सकती है और उनको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दे सकती है, बस ये है। और ये प्रैक्टिकली एक्टिव मेंबर्स फिर इवेंचुअली सब कुछ ही हैंडल कर लेते हैं, वो कंसेप्ट ऐसा होता है। अगर आप समझना चाहें तो ये समझिए, प्रोड्यूसर कंपनी बना ली हमने, हम सिर्फ 15 लोग थे एक विलेज के अंदर जो बड़े बिग शॉट मैन्युफैक्चर प्रोड्यूसर्स थे, बहुत सारा प्रोडक्शन करते थे, हमने हमारी प्रोड्यूसर कंपनी बना ली, उसके बाद में क्या हुआ, हम लोग 15 लोग बिजनेस कर रहे थे, तब भी हमारे पास एक छोटा सा गरीब किसान आया कि यार साहब आप लोग आपका प्रोड्यूस भेजते हैं ना, उसमें मेरा भी भेज दीजिए। हमने कहा चलो ठीक है, उसको भी ऐड कर लिया। वो आया तो उसको देखते हुए एक और आया, जो छोटी, देखिए हम लोग हर एक जना करोड़ों का टर्नओवर कर रहा है, समझ लीजिए हम लोगों का हर एक जने के पास बहुत सारा प्रोड्यूस है, पर ये लोग भी कहते हैं हमारी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमने उन्हें भी इंक्लूड कर दिया। ऐसे हमने छोटे छोटे बहुत सारे मेंबर्स को इंक्लूड कर लिया यार। पर पता है जिस दिन वोटिंग की बात आई ना, हमारे पास भी एक वोट, उनके पास भी, तो हमें बहुत ऑकवर्ड सिचुएशन फेस करना हो गया, बाद में डिसीजंस वो लेने लग गए। तो इस वजह से एक कंसेप्ट है कि कुछ लोगों को आप डिक्लेयर कर सकते हैं एक्टिव मेंबर्स और उनको ज्यादा राइट्स दे सकते हैं। चलिए अब कुछ नहीं है, इंटरनल ऑडिट में कुछ भी नहीं लिखा है कि अगर कंपनी इंटरनल ऑडिट कराती है तो उसे कुछ इंटरनल कंट्रोल्स करवाते रहना है बाय चार्टर्ड अकाउंटेंट। उसके बाद में है जनरल एंड अदर रिजर्व्स, ये क्या दिया है कि कंपनी के जो रिजर्व्स हैं, देखिए सुने, कंपनी के जो रिजर्व्स हैं मतलब कंपनी का जो एक्स्ट्रा पैसा है ना, वो कंपनी कहां कहां इन्वेस्ट करके रख सकती है। इन्होंने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन दिए कि आप कहां कर सकते हैं, आप लोग कर सकते हैं अप्रूव्ड सिक्योरिटी में, कोऑपरेटिव बैंक में, शेड्यूल्ड बैंक में, स्पेसिफिक ट्रस्ट एक्ट में है वो, इधर इधर, सिर्फ इन जगह पे से
आप अपनी आपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं. आई टेल यू देयर इज अ फीचर अबाउट ऑल ऑफ दीज थिंग्स. एक चीज इन सब चीजों में कॉमन है, क्या? ऑल ऑफ दीज सिक्योरिटीज आर All of these securities are super safe securities. मतलब इन ये वो securities उन्होंने लिखी हैं जहां पे default का risk बहुत कम है. इन securities में default का risk बहुत कम है, तो आप invest करेंगे तो आप यही करेंगे. आप चाहे किसी random company के equity shares में invest नहीं कर सकते. क्यों? मेरा question है, provision तो बहुत easy है. Provision इतना सा है कि producer company का पैसा आप हर कहीं invest नहीं कर सकते, सिर्फ इन specific जगह पे invest कर सकते हैं जो कि बहुत safe securities हैं. क्यों ऐसा provision क्यों लाए? ऐसा प्रोविजन क्यों लाए हैं? बिल्कुल सही. इसके जो मेंबर्स हैं वो प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनको इतनी नॉलेज नहीं होती है. कहीं प्रोड्यूसर कंपनी उस पैसे को पूरा गवा ना दे, तो या तो आप इन्वेस्ट ही मत करिए, और कर रहे हैं तो एकदम सुपर सेफ सिक्योरिटीज में करिए, क्योंकि मेंबर्स चेक नहीं कर पाएंगे कि आपने अच्छे से किया है कि नहीं किया. तो इस वजह से अगर आप कर रहे हैं तो आप सिर्फ इन सिक्योरिटीज में करके रख सकते हैं. और एक आखिरी चीज आपको दिख रही है, रीकन्वर्जन ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी टू इंटरस्टेट कोऑपरेटिव. ये देखिए क्या हुआ कि आपने क्या किया था, आपने सबसे पहले एक इंटरस्टेट कोऑपरेटिव कंपनी को इंटरस्टेट कोऑपरेटिव को प्रोड्यूसर कंपनी में कन्वर्ट किया था. अरे हमने कन्वर्ट, अरे कभी कभी यारों जिंदगी में ऐसा होता है कि हम जल्दबाजी में कुछ कर तो लेते हैं, बट करते ही फिर हम वापस पैनिक कर जाते हैं. वी वॉन्ट टू गो बैक टू आर एग्जिस्टिंग पोजीशन. बहुत बार होता है लाइफ में, हमने एक डिसीजन तो ले लिया एक बार, लेकिन हमें वो लेने के बाद लगता है नहीं यार ये तो नहीं लेना चाहिए था. वी वांट टू गो बैक. लाइफ में हर डिसीजन इररिवर्सिबल नहीं होता, कुछ होते हैं कुछ नहीं होते हैं. जब आप भुगतेंगे तब पता चलेगा. चलिए यहां पे आ रहा हूं रीकन्वर्जन. अब यहां पे पढ़ रहे हैं कि एक बार एक इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी कन्वर्ट हो गई प्रोड्यूसर कंपनी में, अब वो वापस कन्वर्ट होना चाहती है तो क्या? कुछ नहीं है, आपको एक एप्लीकेशन देनी है अब हाई कोर्ट. हाई कोर्ट को ये एप्लीकेशन देनी होती है, या तो 2/3 ऑफ मेंबर्स या फिर 3/4 ऑफ क्रेडिटर्स. ध्यान से रखेंगे पूरी लिमिट अलग है. मेंबर्स दे रहे हैं तो मेंबर्स कितने चाहिए? 2/3. अरे हमने एक और जगह पे मेंबर्स का अप्रूवल लिया था, वहां पे भी 2/3 ही दिया था. कब? व्हाइल वी वर कन्वर्टिंग द कोऑपरेटिव इनटू प्रोड्यूसर, तब भी 2/3 ही था. अब जब वापस कन्वर्ट बैक करने की बात करें तो मेंबर्स के लिए तो 2/3 ही रहेगा. क्रेडिटर्स अगर आ रहे हैं तो क्रेडिटर्स के लिए 3/4 की लिमिट रखी गई है, कि अगर 3/4 क्रेडिटर्स चाहते हैं तो वो भी एप्लीकेशन दे सकते हैं हाई कोर्ट को, और हाई कोर्ट अगर सेटिस्फाइड है तो हाई कोर्ट आपको वापस एक इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी में कन्वर्ट कर देगा. बिल्कुल साउंड एंड क्लियर. चैप्टर खत्म हुआ. चैप्टर अभी खत्म नहीं हुआ यार. चैप्टर तब खत्म होगा जब वो जो फर्स्ट पेज है ना उसका एक एक लेटर आप खुद से भर सकते हैं. सब लोग ध्यान से आराम से देखिए, सुनिए सुनिए मेरी बात. आई एम ऑलवेज सेइंग, आई एम रिपीटिंग दिस ऑन डेली बेसिस, डू नॉट इग्नोर दीस चैप्टर्स. इन चैप्टर्स को इग्नोर मत करिए. एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, और अगर अच्छे से पढ़ा है और सारे लेक्चर्स अटेंड किए हैं तो क्वेश्चन आपसे बन भी जाएगा. क्वेश्चन आपसे आई विल इजीली बी एबल टू मैनेज द क्वेश्चन. अभी आपको क्या करना है, पूरा चैप्टर एक बार पढ़ लिया, अब आपको जो फर्स्ट पेज है उस फर्स्ट पेज को देखना है, या उसके भी पहले एक बार आप लोग छोड़ दीजिए, बुक बुक को बंद कर दीजिए. पहले हम पूरे चैप्टर का एक क्विक रिवीजन लेते हैं, उसके बाद मैं आई आस्क यू टू राइट ऑल ऑफ देम. उसके बाद में आप वो चीजें लिखेंगे. एक चीज हमारा पढ़ना रह गया, एक टॉपिक. चलिए सबसे पहले हमने चैप्टर की शुरुआत की थी. चैप्टर की शुरुआत में हमने पढ़ा, यहां पर सब लोग बुक में कोई नहीं देखेगा, बुक में कोई नहीं देखेगा. हमने चैप्टर की शुरुआत की, मैं देख सकता हूं. चैप्टर की शुरुआत करने के बाद में हमने देखा कि एक प्रोड्यूसर कंपनी क्या होता है. प्रोड्यूसर कंपनी हमने पढ़ा, एनी कंपनी हुज ऑब्जेक्ट हैव बीन स्पेसिफाइड इन सेक्शन 581B प्लस रजिस्टर्ड एज इज इक्वल टू प्रोड्यूसर कंपनी. ये पता चला हमें प्रोड्यूसर कंपनी क्या होता है. प्रोड्यूसर कंपनी क्या होने के बाद गए फॉर्मेशन ऑफ प्रोड्यूसर कंपनी. हमने देखा प्रोड्यूसर कंपनी फॉर्म करने के लिए मिनिमम लोग कितने चाहिए. अगर इंडिविजुअल है तो, प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस है तो, और कॉम्बिनेशन है तो 10. ये लोग क्या करेंगे, ये लोग एप्लीकेशन देंगे रजिस्ट्रार को, रजिस्ट्रार उन्हें सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देगा इफ ही सैटिस्फाइड. चलिए उसके बाद हमने देखा वोटिंग राइट्स. वोटिंग राइट्स की बात कर रहे हैं हम. अगर एक प्रोड्यूसर कंपनी में सिर्फ प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशंस हैं तो वोटिंग राइट किस तरह से होगा, पार्टिसिपेशन.
और अगर इंडिविजुअल्स हैं या कॉम्बिनेशन है तो ईच होल्डर सिंगल वोट, ठीक है। उसके बाद में हमने इस चैप्टर में देखा बेनिफिट्स, ठीक है। इंटरस्टेट को कन्वर्ट होना है कोऑपरेटिव सोसाइटी में, ध्यान से सब लोग यहां, एक इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी वांट्स टू कन्वर्ट टू अ प्रोड्यूसर कंपनी, उनका रेजोल्यूशन पास करना होता है। रेजोल्यूशन के टाइम पे मेजोरिटी कैसी चाहिए? 2/3। उसके बाद थोड़े डिटेल्स देने हैं उनको, लिस्ट ऑफ मेंबर्स, डायरेक्टर्स वगैरह, लास्ट में डायरेक्टर्स का एक स्टेटमेंट देना है, उनका डिक्लेरेशन देना है, ये सारी चीजें देंगे। अगर रजिस्ट्रार सेटिस्फाइड है तो आपको कन्वर्ट कर देगा इनटू अ प्रोड्यूसर कंपनी। आप एक बार कन्वर्ट हो गए, उसके बाद में आपको वापस कोऑपरेटिव सोसाइटी बनना है, तो क्या बन सकते हैं? बन सकते हैं। एप्लीकेशन देनी है या तो मेंबर्स को विद 2/3 मेजोरिटी या फिर क्रेडिटर्स को विद 3/4 मेजोरिटी, बिल्कुल सही। उसके बाद में हमने देखा ऑफिसर, ठीक है, नंबर ऑफ डायरेक्टर्स, एक प्रोड्यूसर कंपनी में मिनिमम मैक्सिमम 15, डन। उसके बाद में अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स, फर्स्ट डायरेक्टर्स को कौन अपॉइंट करता है? सब्सक्राइबर्स टू एमओए, एओए, और सब्सिक्वेंट को मेंबर्स, सब्सिक्वेंट मेंबर्स नहीं, उनको करते हैं मेंबर्स, जो भी एग्जिस्टिंग मेंबर्स हैं। वेकेशन ठीक है, मैटर्स ठीक है, मीटिंग ऑफ बोर्ड एंड कोरम, मीटिंग ऑफ बोर्ड में सब कुछ सेम था शायद, लेकिन कोरम कितना था? बिल्कुल ठीक है, 1/3 और 3। उसके बाद में देखा सेक्रेटरी कितना कब अपॉइंट करना है, सीएस टर्नओवर एक्सीड करता है 5 crores का, मैंने पढ़ा एजीएम, एजीएम में बताइए फर्स्ट मीटिंग 90 डेज ऑफ द इनकॉर्पोरेशन पढ़ा, कोरम 1/4 पढ़ा, और उसके बाद में हमने एक लास्ट पॉइंट पढ़ा था एक्स्ट्रॉर्डिनरी जनरल मीटिंग, अगर कितने लोग आएंगे तो कहेंगे 1/3, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद में हमने जनरल रिजर्व्स वगैरह, ठीक है, उसके बाद में ये पॉइंट भी हो गया। हमारा सिर्फ एक छोटा सा पार्ट रह गया, मैं बताऊं कहां पर आप लोग आइए, इलेक्शन ऑफ डायरेक्टर, यस, इलेक्शन ऑफ डायरेक्टर, इलेक्शन ऑफ डायरेक्टर, इनका कहना है कि आपको डायरेक्टर को इलेक्ट कर लेना चाहिए, अगर आपने प्रोड्यूसर कंपनी अभी अभी स्टार्ट की है, सुनिए, अगर आपने प्रोड्यूसर कंपनी अभी अभी स्टार्ट की है तो आपको डायरेक्टर्स को इलेक्ट कर लेना चाहिए विद इन 90 डेज, और डायरेक्टर्स को कौन अपॉइंट करता है फर्स्ट में? सब्सक्राइबर्स विद इन 90 डेज। कोई बता सकता है ये क्या बात हो रही है? अगर प्रोड्यूसर नई नई बन रही है तो बनने के 90 डेज के अंदर, और मान लीजिए एक कोऑपरेटिव सोसाइटी कन्वर्ट हो रही है तो उस ट्रांसफॉर्मेशन के 35 डेज के अंदर, ये ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है, इंटरस्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी टू प्रोड्यूसर कंपनी, ये एक चीज थी, एंड द चैप्टर इज ओवर राइट नाउ। व्हाट यू नीड टू डू इज आई एम स्टैंडिंग हियर, ओपन पेज नंबर वन, इस चैप्टर का जो फर्स्ट पेज है वो ओपन करिए, और बिना किसी की मदद से अकेले बैठ के आराम से पूरा फिल करिए शुरू से एंड तक, बिना कहीं कोई पेज वर्ड बैक कुछ नहीं करेंगे आप, एक एक पूरा भरिए, जितना आता है उतना भर लीजिए, अगर कोई मिस हो रहा है तो इट्स ओके, भरिए। High court will decide. Yes, you can of course pay off the creditors. Yes. Yes, yaaron, bhariye. Come on. कर रहे हैं कुछ लोग, कर रहे हैं, कर लीजिए आराम से, कर लीजिए, नॉट अ प्रॉब्लम। नेक्स्ट टाइम व्हेन यू विल गोइंग टू स्टार्ट द चैप्टर, यू गोइंग टू स्टार्ट द चैप्टर विद दिस, नॉट फर्स्ट टाइम, ऑफ कोर्स एक्सपेक्टेड भी नहीं है, नेक्स्ट टाइम आप इससे चैप्टर स्टार्ट करेंगे और फिर आप फटाफट पूरे चैप्टर का ऑडिट करेंगे। ऑडिट करना समझते हैं आप? टिक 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 टिक
थereafter आपको इतना टाइम नहीं लगेगा, ये चीजें हैं जो आपको चैप्टर की बिगनिंग में आनी चाहिए। चलिए देखते हैं एक बार हम फिर भी। सबसे पहले मिनिमम मेंबर्स इंडिविजुअल है तो, प्रोड्यूसर इंस्टीट्यूशन है तो, कॉम्बिनेशन है तो, ठीक है, मिनिमम डायरेक्टर्स, मैक्सिमम बोर्ड मीटिंग में नोटिस, फ्रीक्वेंसी, कोरम, वन थर्ड या वन फोर्थ, वन थर्ड, और ठीक है उसके बाद में एजीएम हो रहा है तो मैक्सिमम गैप, मिनिमम सॉरी मैक्सिमम एक्सटेंशन, कोरम, वन थर्ड तो नहीं है यहां पे, एजीएम के केस में टाइम प्लेस सेम, एजीएम है तो रिक्वेस्टेशन ऑफ एटलीस्ट वन थर्ड, वापस एक दो तीन, इन तीनों को हाईलाइट कर दीजिए आपको जैसे भी करना है। तीन चीजें हैं जो जनरली जिसमें आपकी मिस्टेक हो जाती है, जनरली बाकी आपकी मिस्टेक नहीं होती है, बिल्कुल ठीक है। चलिए थैंक यू सो वेरी मच, दैट विल बी ऑल, जस्ट रिवाइज इट वंस एंड यू विल बी डन विद दीस टू चैप्टर्स टुडे। थैंक यू सो मच, आई विल सी यू पीपल टुमारो।